बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, कुल हुवल्लाहु वहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, सदकल्लाहुल अजीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग लेडीज एंड जेंटलमैन। आई एम ग्रेटफुल टू ऑल द वर्चुअल पार्टिसिपेंट्स फॉर टुडेज कॉन्वर्सेशन ऑन द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान। दिस इज कॉर्पोरेट पाकिस्तान ग्रुप्स प्रोग्राम and this is our 21st webinar and the 7th edition of our conversation series on the way forward for Pakistan. We are engaging different cabinet ministers from different portfolios, and we are discussing the performance and projects of their ministries in the last 2 years, the hurdles, the challenges they are facing for their industry, and also we are discussing the roadmap for next 3 years and for the future as well. In addition to our cabinet ministers, we are also hosting mainstream political leadership from different political parties. And we started this political leadership series from Mustafa Kamal from Karachi and Senator Sheri Rahman from Pakistan People's Party. And with these political leaders, we are discussing different emerging national issues, the political landscape of Pakistan, and also the overall narrative of our political parties, the regional affairs, the geopolitical affairs. Our one criteria is avoid the blame game during this conversation. This is not a mirch masala sort of conversation. We started our first conversation with the Information Minister of Pakistan, Senator Shibli Faraz, followed by Education Minister Shafkat Mahmood, followed by Science and Technology Minister Fawad Chaudhry, and fourth edition we hosted with Sayyid Mustafa Kamal, the Chairman PSP and the former Mayor of Karachi. Fifth edition we hosted with Senator Sheri Rahman, the Chairperson for CPAC Committee, Senate of Pakistan, and Chair of Jinnah Foundation, and also the sixth edition with Federal Minister for Human Rights, Dr. Shiri Mazari. And in all these conversations, we telecasted our conversation via Facebook page of Nutshell Conferences. And after session, we always uploaded the video on our YouTube channel of Nutshell Conferences. So far, the response is overwhelming from especially the National Intelligence of Pakistan. Our average attendance for every conversation in last six conversations is over 60,000 per conversation. But in addition to this audience from all over Pakistan and the Pakistani diaspora based in different countries all over the world, we are circulating the video with the over around 3,000 individuals jinko hum Pakistan ka national intelligence ya kehte hain. In tamam politicians or cabinet ministers ke baad hum aage bhi is cheez ko silsila jari rakhenge. Pakistan Muslim League Noon, जमात इस्लामी, एम क्यू एम और उसके अलावा जो दूसरे लीडर्स हैं दूसरी पार्टीज के, उनको एंगेज करेंगे। ऑन कमिंग ट्यूजडे वी आर होस्टिंग कॉन्वर्सेशन विद अली जैदी, द फेडरल मिनिस्टर फॉर मैरीटाइम अफेयर्स, एंड ऑन ऑगस्ट 20th, द थर्सडे एट 9:30 PM वी आर होस्टिंग कॉन्वर्सेशन विद द चेयरमैन वापा जनरल मुजम्मिल हुसैन, एंड वी विल डिस्कस द वाटर इश्यूज ऑफ पाकिस्तान बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड इंपॉर्टेंट एरिया, द क्रूशियल इशू for the way forward for Pakistan. इसी तरह से हम डिफरेंट इंडस्ट्री के लीडर्स, कॉर्पोरेट लीडर्स और जो हमारे नेशनल हीरोज हैं, जो नेशनल लीडर्स हैं, उनके साथ हम सीरीज को जारी रखेंगे. So thanks to digital revolution, especially after COVID and the lockdown, we are enabled to host these conversation series and without any problem. So today's guest is a very special person, very dear to me, my elder. He's father figure for me, and I know him since last 2 decades, and we worked together in several committees and several projects as well. He's a very active member of our Corporate Pakistan group. In fact, he's the founding member of Corporate Pakistan group. He's Professor Dr. Ataur Rehman. Sir, sahab, aapka bahut shukriya ki aaj aap hamare sath yahan pe maujood hain is conversation ke liye. बड़ा ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स हमें मिला है आपकी कॉन्वर्सेशन के हवाले. शुक्रिया. थैंक यू. सो डॉक्टर साहब इज द मोस्ट डेकोरेटेड पाकिस्तानी साइंटिस्ट
and he is the recipient of four civil awards, including Nishani Imtiaz, Lali Imtiaz, Sitara Imtiaz, and the highest civilian award of Pakistan, Tamghai Imtiaz. He's UNESCO Science Laureate. He is the chairman of Prime Minister's Task Force on Science and Technology. He is the vice chairman of Prime Minister's Task Force on Technology-Driven Knowledge Economy. And he is also the co-chairman of Prime Minister's Task Force on Information Technology. He is founding chairman of Higher Education Commission, Government of Pakistan. From 1999 to 2002, he served as the Federal Minister for Science and Technology and also the Federal Minister for Education in 2002. From 2002 to 2008, he served as the advisor to Prime Minister on Science and Technology with the status of Federal Ministers, in addition to his portfolio of Chairman of Higher Education Commission of Pakistan. Dr. Atta is the President of Network of Academies of Science in Countries of the OIC, Organization of Islamic Conference. He obtained his PhD in Organic Chemistry from Cambridge University in 1968. He has 1,232 publications in several fields of organic chemistry, including 771 research publications, 45 international patents, 70 chapters in books, and 341 books published largely by major US and European presses. He also served as the Coordinator General of Comstech. Dr. Bhagat, your profile is a very detailed profile. And if I do it, I think it's 75 minutes of CV. Once I received this 75, 76 page profile, this was 13, 14 years back. So with these important achievements, I'm concluding his profile here. And mera aapse jo pehla aaj ke format ke hawale se sawal hai ki Pakistan ke wo kaun se issues hain jo important hain way forward for Pakistan ke liye, main chahunga ki unko aap identify kar dein aur uske baad hum bari bari un issues pe guftgu karenge aur bahut sare hamare paas sawalat hain jo main aapke sath share karunga. Bismillahirrahmanirrahim. Bahut bahut shukriya Asfar bhai. I am greatly honored and delighted to be here with you. पाकिस्तान में हमें ये समझना चाहिए कि आज की दुनिया इल्म की दुनिया है और वो ममालिक जिन्होंने समझ लिया है कि उनकी असल दौलत उनकी अफरादी कुव्वत में पोशीदा है और उस अफरादी कुव्वत के अंदर जो तख्लीकी सलाहियतें अल्लाह ताला ने कूट कूट के भर रखी हैं, अगर हम उनको उजागर कर दें एक बेहतरीन तालीमी निज़ाम के साथ और उनको उजागर करके उनको सनत और ज़रात के साथ लिंक कर दें तो एक इल्म पर मबनी मईशत, एक नॉलेज इकोनॉमी की तरफ तेज़ी से बढ़ सकते हैं. यही वजह है कि एक छोटा सा मुल्क सिंगापुर, आबादी कराची से एक चौथाई 55 लाख, कोई कुदरती वसाइल नहीं, पिछले साल की एक्सपोर्ट्स 300 अरब US डॉलर, जबकि पाकिस्तान में हम पिछले 10-15 साल से 25 अरब डॉलर पे अटके हुए हैं. तो क्या वजह है, क्या कुछ किया सिंगापुर ने? और यही आप देख लें कि कोरिया और दूसरे ममालिक ने कि उन्होंने आगे से तरक्की करने के लिए क्या इकदाम किए. तो इल्म पर मबनी मईशत, नॉलेज इकोनॉमी हमें कायम करनी है और नॉलेज इकोनॉमी कायम करने के लिए सात बड़े बड़े सतून हैं जिसका जिक्र करूँगा मैं. सबसे पहला सतून जो है वो तालीम है और तालीम मैं सिर्फ आला तालीम की बात नहीं कर रहा बल्कि स्कूल से लेके कॉलेज से लेके यूनिवर्सिटी तालीम और फिर टेक्निकल एजुकेशन और फिर उस तालीम की फिर लिंकेजेस ज़रात और सनत के साथ. तो एजुकेशन दूसरा जो है बड़ा सतून वो साइंस है और साइंस के अंदर मैं सोशल साइंस भी इंक्लूड कर रहा हूँ क्योंकि साइंस इन इट्स ब्रॉडेस्ट सेंस, क्योंकि हमें साइंस और इंजीनियरिंग को सोशल साइंसेस के साथ लेके चलना पड़ेगा और इसमें जिस अंदाज से दुनिया तब्दील हो रही है और ये चौथा सनती इनकलाब आ चुका है और पांचवा सनती इनकलाब दरपे है तो इसके अंदर साइंस की एक कलीदी अहमियत है और उस पर भी बात की जा सकती है कि क्या क्या ओपनिंग्स पैदा हो रही हैं. तीसरा जो है
वो टेक्नोलॉजी है, और टेक्नोलॉजी जो है वो मुख्तलिफ सतह की टेक्नोलॉजी है, स्टार्टिंग फ्रॉम सिंपल थिंग जैसे प्लम्बर्स और वोकेशनल ट्रेनिंग और इलेक्ट्रिशियंस से लेकर अच्छे जो इंजीनियर्स हैं और जो दूसरी हायर लेवल टेक्नोलॉजीज हैं। तो टेक्नोलॉजी के पूरे का पूरा जो एरिया है उसको डेवलप करना वो हमारे सनत के लिए नागुजीर है। तो टेक्नोलॉजी, फिर चौथा जो बड़ा एरिया है वो इनोवेशन है, जिद्दत तराजी के आप और एंटरप्रेन्योरशिप के नई नई इजादात जो करें, तहकीक बराए तहकीक ना हो सिर्फ और सिर्फ पेपर्स की हद तक या पीएचडी थीसिस की हद तक महदूद ना हो, बल्कि उसका इम्पैक्ट आपके सनती तरक्की पर और आपकी ज़राती तरक्की पे हो सके, तो उसके लिए क्या कुछ करना चाहिए इनोवेशन के लिए, ये जो है ये चौथा बड़ा सुतून है। पांचवा जो बहुत ही अहम सुतून है और जो अक्सर लोग नहीं समझ रहे कि क्या हो रहा है दुनिया में, वो एक नई टेक्नोलॉजी जो न्यू एंड इमर्जिंग डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी जो कहलाती है, जिसकी वजह से सारी दुनिया हिल कर रह गई है जो आ रहे हैं। मैकेंजी ग्लोबल की एक रिपोर्ट है कि अगले 7 साल में तकरीबन 100 खरब डॉलर का, यानी कि 100,000 अरब डॉलर का इम्पैक्ट होगा खाली इन डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज का, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मस्तुई जहानत है और दूसरी टेक्नोलॉजीज हैं, उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अलोन विल हैव एन इंपैक्ट ऑफ 15.7 ट्रिलियन डॉलर्स, 15,700 अरब डॉलर का खाली आर्टिफिशियल मस्तुई जहानत का इंपैक्ट होगा। और इन डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज के अलावा जो जस्टिस का जो इंसाफ का जो निज़ाम है कि आपको करप्शन कंट्रोल करनी है, आम आदमी को इंसाफ जल्द और सही इंसाफ मिल सके, ये एक बहुत बड़ा सुतून है, और ये जब तक नहीं होगा जब तक कि आपका मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। और फिर सातवां जो है और इससे ही कनेक्टेड है, वो गवर्नेंस का निज़ाम कि किस किस्म की गवर्नेंस होनी चाहिए, क्या ये जमहूरियत जो हम लेकर आए हैं ये वाकई जमहूरी निज़ाम सही है या इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं, क्या वजह है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने हाथ से तहरीर किया था अपनी डायरी में, जिसमें उन्होंने सदारती निज़ाम को कहा था कि ये ज़्यादा पाकिस्तान के लिए कामयाब होगा। तो ये जो जस्टिस सिस्टम है, इसके अलावा और भी चीज़ें हैं हेल्थ वगैरह जो कि बहुत अहम है, उस पर मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन ये 7 जो बड़े बड़े एरियाज हैं ये मेरे ख्याल से बहुत अहम हैं ताकि हम नॉलेज इकोनॉमी की तरफ, एक इल्म पर मबनी मईशत की तरफ तेज़ी से बढ़ सकें। ये मेरा आपसे सवाल ये है कि हाउ डू यू व्यू मल्टीपल टास्क फोर्सेस एडवाइजर्स टू द प्राइम मिनिस्टर वर्किंग ऑन डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, शुड देयर बी अ सिंगल चेन ऑफ कमांड? जी, बात यह है कि जो मुख्तलिफ जो टास्क फोर्सेस बनाए हैं वो इसी नॉलेज इकोनॉमी की तरफ बढ़ने के लिए मुख्तलिफ इकदाम हैं जो एक ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की तरफ जा रहे हैं। जब आज से तकरीबन 15 साल पहले मेरे से कहा गया था कि आप एक नेशनल रोड मैप तैयार करें कि पाकिस्तान को आगे किस तरह जाना चाहिए, तो हमने एक यूनाइटेड नेशन अक्वामे मुत्तहिदा के पैटर्न में दे रखा है, उन्होंने एक फॉर्मेट जिसको डेल्फी पैटर्न कहते हैं, एक एक्सरसाइज की थी जिसमें सनतकारों से, सब्जेक्ट एक्सपर्ट से, आईटी के एक्सपर्ट से, बायोटेक्नोलॉजी, फार्मास्यूटिकल्स, केमिकल्स, टेक्सटाइल्स, इंजीनियरिंग वगैरह सबसे मशवरे के बाद एक 330 सफ़े का डॉक्यूमेंट तैयार हुआ था, जिसमें हमने 13 सेक्टर्स कवर किए थे कि हर सेक्टर के अंदर, जिसमें ज़राअत भी था ऑफकोर्स, कि क्या करना है, कौन करेगा, क्या टाइम फ्रेम क्या होगा उसके करने का, उसके लिए फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी, और उसका IRR जो इम्पैक्ट होगा नेशनल इकोनॉमी के ऊपर, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, वो क्या होगा। और ये फिर अगस्त 2007 में कैबिनेट ने मंजूर किया था एज ए नेशनल रोड मैप ऑफ पाकिस्तान। तो उसको अब मैंने इमरान खान साहब को भी दिया है, और ये जो हम करने जा रहे हैं और करने की कोशिश कर रहे हैं, तीनों टास्क फोर्स का जो आपने जिक्र किया, एक तो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टास्क फोर्स जिसका मैं चेयरमैन हूँ,
एक आईटी और टेलीकॉम का टास्क फोर्स है जिसका मैं और मिनिस्टर जो आईटी के हैं वो को चेयरमैन है। जो है नॉलेज इकोनॉमी का जो सबसे अहम टास्क फोर्स है जिसमें प्राइम मिनिस्टर खुद चेयरमैन है और मैं वाइस चेयरमैन हूँ और 5-6 फेडरल मिनिस्टर्स भी हैं इसमें मेंबर्स, जिसमें फाइनेंस, प्लानिंग, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, एजुकेशन, आईटी वगैरह सब उनके मिनिस्टर मेंबर्स हैं। इसके तहत कोई 126 अरब रुपए की प्रोजेक्ट्स इस वक्त मंजूर की जा रही हैं, जिसमें से आधी प्रोजेक्ट्स तकरीबन मंजूर हो चुकी हैं और ये सारे जो हैं ये एक ही सिम्त की तरफ हैं कि नॉलेज इकोनॉमी हमें एक इल्म पर मबनी मईशत के लिए क्या करना चाहिए, उसको ज़मीनी हकायक को तब्दील करके हम एक नए हकायक पैदा करें जिसमें हम जो हमारा जो इंसानी वसाइल हैं उनको पूरी तरीके से इस्तेमाल कर सकें। नॉलेज इकोनॉमी की आपकी टास्क फोर्स है प्राइम मिनिस्टर की, उसके जो प्रोजेक्ट प्रपोज किए गए थे उसमें आप कह रहे हैं बहुत सारे प्रोजेक्ट अप्रूव हो रहे हैं या हो चुके हैं, उसमें से कितने प्रोजेक्ट्स अब तक इंप्लीमेंट हुए हैं लास्ट 2 इयर्स में? ये जो प्रोजेक्ट है ये टास्क फोर्स जो था इसकी पहली मीटिंग हुई थी पिछले साल जनवरी में और पिछले साल तो कोई पैसे नहीं थे, जुलाई 2019 से इसके लिए रकम रखी गई और इसके प्रोजेक्ट्स मंजूर होने शुरू हुए। तो इसमें तकरीबन 13 प्रोजेक्ट्स जो हैं इस वक्त मंजूर हो चुके हैं, कुछ के फंड्स रिलीज हुए हैं, कुछ के अब रिलीज हो रहे हैं। उनके अंदर मिसाल के तौर पे जो प्राइम मिनिस्टर हाउस के पीछे जो यूनिवर्सिटी है वो होगी इंजीनियरिंग की और नई और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी पर, वो एक प्रोजेक्ट है जो कि मंजूर हो गया है वो प्रोजेक्ट। इसी तरीके से एक बड़ा प्रोजेक्ट मंजूर हुआ है डिस्टेंस एजुकेशन के ऊपर, 6 अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट है जो कि वर्चुअल यूनिवर्सिटी के लिए मंजूर हुआ है ताकि हम न सिर्फ अपने कोर्सेज पे रिलाई करें बल्कि हमारी यूनिवर्सिटीज जो हैं वो सारा वो मुस्तफीद हो सकें हार्वर्ड, MIT, स्टैनफोर्ड वगैरह के कोर्सेज से। इसी तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर कई प्रोजेक्ट्स मंजूर हुए हैं मसनूई ज़हानत पर, इसी तरीके से इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे मंजूर हुए हैं। तो ये जो जितने प्रोजेक्ट्स हैं ये मुख्तलिफ मिनिस्ट्रीज सबमिट कर रही हैं, नॉलेज इकोनॉमी टास्क फोर्स के तहत ये मंजूर किए जा रहे हैं और चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर हो या इंडस्ट्रीज हो या साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो या एजुकेशन हो या IT हो, ये सारी जो हैं ये सब मिनिस्ट्रीज के अंदर एक अलग रकम रख दी गई है और इसके नतीजे में साइंस एंड मिसाल के तौर पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री का बजट इस साल 600% ज़्यादा हो गया है नॉलेज इकोनॉमी टास्क फोर्स के प्रोजेक्ट्स की वजह से पिछले साल के मुकाबले में। तो एक बड़ी तब्दीली आ रही है ताकि हम जो हैं सिर्फ जो नेचुरल रिसोर्सेज की तरफ ही फोकस ना करें बल्कि ह्यूमन रिसोर्सेज को हम आगे बढ़ाएं। जो आपकी टास्क फोर्स प्राइम मिनिस्टर की आईटी की है, आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक रोल है, एक नॉलेज इकोनॉमी का रोल है, बट जो आईटी की जो टास्क फोर्स है मिनिस्टर ऑफ आईटी के साथ उसके बारे में कहा जाता है कि उस पर आज तक अभी लास्ट 2 इयर्स में कोई एक प्रोजेक्ट भी अप्रूव नहीं हुआ है, सारे प्रपोज प्रोजेक्ट्स हैं, तो उसकी क्या वजह है? और ये भी हम देखते हैं कि जो आपकी आईटी एक्सपोर्ट्स है वो अराउंड $1.5 बिलियन है, ये वही फिगर है जो आज से 2 साल पहले लास्ट गवर्नमेंट छोड़ के गई थी, तो उसपे आईटी एक्सपोर्ट्स पे स्पेशली अभी तक लास्ट 2 इयर्स में कोई डेवलपमेंट नहीं है और उसकी कोई डायरेक्शन नजर नहीं है। जी, आपका क्या व्यू है? आईटी टास्क फोर्स जो है वो उसकी मीटिंग्स रेगुलरली नहीं हो पाई है क्योंकि जैसे मैंने कहा उसमें मैं को चेयरमैन हूँ, चेयरमैन मिनिस्टर साहब हैं और कुछ अरसे तो मिनिस्टर साहब नहीं रहे वहाँ, लेकिन ये बात सही नहीं है कि उसका कोई प्रोजेक्ट मंजूर नहीं हुआ। तकरीबन 7 या 8 प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आईटी मिनिस्ट्री के नॉलेज इकोनॉमी की फंडिंग के तहत मंजूर हो चुके हैं, जिसमें एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर का प्रोजेक्ट है जो कि पाकिस्तान ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी में जो कि हरिपुर में वो भी मैं ही बना रहा हूँ और कंप्लीट हो चुकी है, पाकिस्तान ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी उसके अंदर ये सेंटर कायम होगा। एक और कराची का है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सेंटर, एक पंजाब जो सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड है लाहौर में उसके साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट मंजूर हो चुका है। इस तरह 6-7 प्रोजेक्ट्स मंजूर हो चुके हैं, उनके फंड्स कुछ के रिलीज अब शुरू हो रहे हैं, कुछ के रिलीज होंगे, तो इस अबाउट 6 or 7 प्रोजेक्ट्स हैव ऑलरेडी बीन अप्रूव्ड, लेकिन देयर आर मेजर इश्यूज इन द आईटी एरिया, कई बड़े मसाइल हैं जिनको हमें हल करना है।
जो कि जिसके अंदर एक तो राइट ऑफ वे का है कि हम फाइबराइजेशन करना चाहते हैं तो पूरे मुल्क में फाइबर फैलाने के लिए जो मसाइल हैं उनको ख़त्म किया जाए। दूसरा जो है वो है कि आपके जो स्पेक्ट्रम का है कि स्पेक्ट्रम की एलोकेशन, और अभी आपने टेलीविजन पे देखा होगा कि इसकी तरफ अब सॉल्यूशन की तरफ अब तेजी से बढ़ रहे हैं। तीसरा बड़ा मसला है वो ड्यूटी स्ट्रक्चर्स का है, आपके जो ड्यूटी स्ट्रक्चर्स हैं, और ये सिर्फ आईटी का मामला नहीं है बल्कि ये अक्सर चीज़ों का मामला है कि ड्यूटी स्ट्रक्चर्स लॉप साइडेड हैं, आपके जो कंपोनेंट्स हैं उन पर ड्यूटीज बहुत ज़्यादा हैं और एंड प्रोडक्ट्स जो आप इम्पोर्ट करते हैं उस पर ड्यूटीज बहुत कम है, जिसकी वजह से यहाँ इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो पा रही क्योंकि फीजिबली नहीं है। आपको बिल्कुल सारा इसको उलटना पड़ेगा ताकि आप बेसिक मैन्युफैक्चर में जा सकें, ना कि हम बाहर से हर चीज़ मंगाएं, जिसमें कंप्यूटर्स भी हैं, उसमें मोबाइल फोन्स भी हैं, उसमें बहुत सारी और चीज़ें हैं, इन सब के अंदर आपको ड्यूटी स्ट्रक्चर्स को रैशनलाइज करना पड़ेगा जो कि अभी तक नहीं हुआ है। और फिर एक जेनेरिक मसला ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का है, वहाँ भी बहुत से मसाइल हैं और उसमें बहुत सी रिकमेंडेशंस हो गई हैं और बहुत सारी मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं, लेकिन वहाँ भी बहुत मामला बहुत ही स्लो है और जिस रफ्तार से हम चाहते थे कि मामला आगे बढ़े वो अभी तक नहीं बढ़ पाया। इसमें बहुत ज़रूरत है कि तेज़ी से हम हमारी रैंकिंग जो है इंटरनेशनल रैंकिंग ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, वो दुनिया की अगर रैंकिंग में देखें तो हम बहुत ही पीछे हैं, इसको भी हमें सॉल्व करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि बाहर से इन्वेस्टमेंट्स पाकिस्तान में आए। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे जो नईम जमींदार जब चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट थे उनके वक्त में बड़ा मेजर आई थिंक काम हुआ और उसमें वर्ल्ड बैंक का भी इनको बड़ा कंट्रीब्यूशन था और वो चीज़ आगे बढ़ी, बट अब दोबारा से वो एक दफ़ा बड़ी स्टैग्नेंट पोजीशन है और सिचुएशन अच्छी नहीं है। क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सीरियस है डिजिटल पाकिस्तान के हवाले से? बिकॉज के हम एक तरफ देखते हैं कि कई टास्क फोर्सेज हैं, बहुत सारे इदारे, NITB का अलग सिलसिला है, तानिया आई वो तकरीबन बहुत अरसा डिजिटल पाकिस्तान को हेड करती रही, IT मिनिस्ट्री का अपना सिलसिला है, तो कई एक वो कहते हैं ना डेढ़ ईंट की मस्जिद हर एक की बनी हुई है और बहुत सारी इंटरनल पॉलिटिक्स भी हमें मालूम होती है इंडस्ट्री प्लेयर से या इंटरनल मिनिस्ट्रीज के अंदर से। सिचुएशन जो है वो बहुत अच्छी नहीं है, तो खासतौर पर जो प्राइवेट सेक्टर है, जो हमारे सॉफ्टवेयर हाउसेज हैं, जो हमारी लोकल टेक कंपनीज हैं, उनके अंदर एक बहुत बेचैनी की कैफियत मैं देखता हूँ। और ये वो सारे प्लेयर्स हैं जो मेरे और आपके जानने वाले हैं और उससे बड़े कंस्ट्रक्टिव फीडबैक मिलते हैं, वो सब लोग हैं जो गवर्नमेंट को सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन ग्राउंड पे रियलिटी बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है। तो IT एक्सपोर्ट्स का या ओवरऑल डिजिटल पाकिस्तान का जो अपॉर्चुनिटी हमारे पास अवेलेबल है, आई थिंक हम उसमें टाइम जाया कर रहे हैं। और एक और मेरा पॉलिटिकल सवाल नहीं है लेकिन एक बड़ा मेरिट सवाल है, क्योंकि हम बात करते हैं कि मेरिट पे अपॉइंटमेंट्स होनी चाहिए, सब कुछ होना चाहिए, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि पिछले दो साल में जो IT मिनिस्ट्री के जो लोग हेड कर रहे हैं, जो मिनिस्टर हैं, उनकी अपनी कोई ABCD उनकी नॉलेज नहीं है IT या टेलीकॉम के हवाले से। इस किस्म का तजाद क्यों पेश आ रहा है, बेसिक्स हमारी क्यों खराब है? बात यह है कि आप जो लोग आप लेकर आते हैं, जैसे कि तानिया द्रूस का आपने जिक्र किया, तो नॉलेजेबल तो होते हैं लेकिन उनके पीछे वो पावर नहीं होता कि वो चीज़ें ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंट कर सकें। तो खाली प्रपोजल्स देने से या आइडियाज जाहिर करने से चीज़ें रिजॉल्व नहीं होती। दो बड़े बड़े एरियाज हैं जिनके ऊपर आपको फोकस करना होता है अगर आपको चीज़ें आगे बढ़ानी है, एक है पॉलिसीज और दूसरा है प्रोजेक्ट्स। मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, पॉलिसीज आपका एनेबलिंग पॉलिसीज लेकर आए ताकि आसानियाँ हो लोगों के लिए, सनत के लिए, और उसका एक तरीक़ाकार है, पॉलिसी आप बनाएं, उसको मुख्तलिफ कंसल्टेशंस करें, मुख्तलिफ मिनिस्ट्री से कंसल्ट करें, प्रोविंशियल मिनिस्ट्री से कंसल्ट करें और फिर उसको कैबिनेट में लेके जाएं और फिर उसको अप्रूव कराएं। तो ये है पॉलिसीज का। दूसरा है आप कुछ ऑन ग्राउंड चेंजेस करना चाहते हैं, आप इदारे बनाना चाहते हैं, आप मुख्तलिफ चीज़ें लॉन्च करना चाहते हैं, उसके लिए प्रोजेक्ट्स बनानी होती हैं गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, और वो प्रोजेक्ट के भी एक तरीक़ाकार होता है। आप कितना ही कुछ अच्छी तकरीर कर लें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको PC1 बनाने पड़ेंगे, PC1 को आपको फिर मुख्तलिफ मिनिस्ट्री से उसको अप्रूव कराना पड़ेगा, उसको CDWP ACNEC से मंजूर कराना पड़ेगा और फिर वो ऑन ग्राउंड आएगा। इसमें साल डेढ़ साल लग जाता है इस पूरे प्रोसेस के अंदर करने में। पहले दो साल जो मौजूदा हुकूमत के गुजरे हैं उसके अंदर आपने देखा कि ज़्यादातर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को ये सरकमवेंट करने की कोशिश करते रहे कि किस तरह उनको टैकल करें,
और अब जो है कुछ जो एक्चुअल प्रोग्राम्स हैं कि जो मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए, अब वो आप देखेंगे मेरे ख्याल से इस साल और अगले 2 साल के अंदर कि चीजें तब्दील करनी शुरू होगी, वरना आप लोन लेके लोन अदा करने में लगे हुए थे पिछले 2 साल से, तो वैसे ही नहीं थे आप, तो बैंकक्रप्ट थे, तो और आपकी मुल्क में तरजीहात ऐसी थी कि देखिए कि यहाँ मैं पॉलिटिकल नहीं होना चाहता, लेकिन मैं एज अ फैक्ट बता रहा हूँ आपको कि हमने 300 अरब रुपए खाली 27 किलोमीटर की एक ऑरेंज लाइन पे खर्च किए लाहौर में, 300 अरब रुपए, जबकि आपने पूरा डेवलपमेंट बजट उस साल का साइंस और टेक्नोलॉजी का कितना दिया, 0.8 बिलियन, 1 अरब भी नहीं दिया आपने। आप 1 अरब रुपए साइंस और टेक्नोलॉजी पे खर्च नहीं कर रहे थे और 300 अरब रुपए में ऑरेंज लाइन जिसको आपको फिर सब्सिडाइज करना पड़ेगा। तो आपका जो मुख्तलिफ हुकूमतें आती रही हैं, आपकी प्रायोरिटीज गलत रही हैं, आप कभी ये समझे ही नहीं कि आपको आगे बढ़ना है तो आपको तालीम, साइंस, टेक्नोलॉजी और जिद्दत तराजी से ही आगे बढ़ना है। ये बाकी जो, तो आपका विजन गलत रहा है, आपकी सिमत गलत रही है, आपने नॉलेज इकोनॉमी को आपके लीडर्स ने समझा ही नहीं कि होती क्या है और किस तरह इम्प्लीमेंट करा जाए, तो इस वजह से आप, और यही आप देखें कि जिस सेक्टर में आप देखें तवानाई के अंदर जाएं तो एक डिजास्टर दिखाई देता है कि आप सारे इम्पोर्टेड ऑयल के ऊपर आप चले गए एनर्जी के अंदर, जबकि आपको शुरू से ही कोयले पे जाना चाहिए था, पानी पे जाना चाहिए था, हवा पे जाना चाहिए था, सोलर पे जाना चाहिए था, नहीं गए, करप्शन उसके पीछे थी, वो आप माने या ना माने, लेकिन बुनियादी प्रॉब्लम यही है कि आपके मुल्क जो है वो करप्ट, इट हैज बीन टेकन ओवर बाय करप्ट पीपल, और 20-25-30 साल से आप आगे नहीं बढ़ सके। तो जब तक कि आप देखिए हिंदुस्तान अपनी तवानाई का तकरीबन 50-60% हिस्सा कोयले से हासिल कर रहा है, इंडिजिनस कोल से, आप जो है अभी भी 5-6-7% से ज्यादा कोयले से हासिल नहीं कर रहे, आप सारे इम्पोर्टेड ऑयल, महंगे इम्पोर्टेड ऑयल पे रिलाई कर रहे हैं, तो आपकी सनअत कैसे तरक्की कर सकती है जब आपके एनर्जी कॉस्ट जो है वो इतनी ज्यादा होंगी जो कि दूसरे ममालिक के एनर्जी कॉस्ट से कहीं ज्यादा होंगी, जबकि आप कम कर सकते हैं, आपके पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर है, सोलर पावर है, आपके पास विंड पावर है। मैं जब मिनिस्टर था उस जमाने में पूरे मुल्क की मैंने विंड मैपिंग कराई थी, पता चला था कि कटी बंदर, खारो, हैदराबाद का जो ट्राइंगल है उसमें 50,000 मेगावाट की खाली इस छोटे से खत्ते में काबिलियत है। 100 मेगावाट का एक प्लांट उस जमाने में लगना शुरू हुआ था, अब थोड़ा सा 1,000 मेगावाट का की बात कर रहे हैं, लेकिन 50,000 मेगावाट की तो खाली विंड एनर्जी की है। मैं विंड टर्बाइंस का मैन्युफैक्चर यहाँ करने की शुरू किया था, फिर मैं HEC में आ गया था, आपको खुद विंड टर्बाइंस, अब आप 20 साल बाद आप विंड टर्बाइंस की बात करनी शुरू की है, ये सब यहाँ पे बनने चाहिए, जब हिंदुस्तान बना रहा है विंड टर्बाइंस हम क्यों नहीं बना सकते। तो प्रॉब्लम हैज बीन दैट आपकी जो सिमत है वो गलत रही है, आपने कभी तालीम को, साइंस को, और सबसे पहले अपने जो नौजवान जो हमारे बच्चे हैं उनको अहमियत ही नहीं दी। आपके स्कूल का निज़ाम जो है वो आप देख सकते हैं, 20 से ज्यादा बोर्ड्स हैं, इट्स अ कम्प्लीट डिजास्टर, हर एक के अपने अपने अलग अलग बोर्ड्स हैं, अलग अलग निज़ाम हैं। अब बड़ी मुश्किल से आप कोशिश करके, अब मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन ने एक यूनिफाइड सिलेबस 1 से 5 साल की उम्र तक के बच्चों के लिए, 1 से 5 क्लासेस तक के लिए उन्होंने बनाया है, लेकिन कब तक होगा कि हम पूरा यूनिफाइड सिलेबस पूरे मुल्क का, क्या 10 साल और लगेंगे या 5 साल और लगेंगे? तो बुनियादी तौर पे आपने अपने कौम को तकसीम कर रखा है, अमीरों के लिए स्कूल और हैं, गरीबों के लिए स्कूल और हैं, मदारिस का अलग सिस्टम है, टेक्निकल एजुकेशन जो आपकी तरफ देखते हैं तो 1500 हमारे पास टेक्निकल एजुकेशनल स्कूल्स हैं, सबकी सबकी हालत नहायत बोसीदा है और ख़राब है, कोई इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर काम नहीं कर रहा। तो प्रॉब्लम हैज बीन विजन एंड स्ट्रेटजी एंड एक्शन प्लान। डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात से 100% मुत्तफिक हूँ, जो आपने डायरेक्शन की बात की कि एज नेशन हमारी डायरेक्शन आज की मौजूदा दुनिया में क्या होनी चाहिए, जो आपने सिंगापुर की एग्जांपल दी उससे अगर हम रिलेट करते हैं तो हमारी क्या प्रायोरिटीज हैं, बट अनफॉर्चुनेटली हम ये देखते हैं कि प्रायोरिटीज आज भी इस गवर्नमेंट में भी चेंज नहीं हुई। जो हम ऑरेंज लाइन की बात करते हैं, हम जंगला बस की बात करते हैं, हमने 4 साल क्रिटिसिज्म पिंडी और लाहौर की जंगला बस पे सुना, और आज हम मेट्रो जो पिशावर की स्टार्ट हुई है, BRT का जो प्रोजेक्ट है, एक तो वो डिले हुआ, उसकी कॉस्ट डबल हुई, 17 अरब रुपीज आपने उस पर खर्च की, और आज भी डायरेक्शन वही नजर आती है और उसको सेलिब्रेट किया जाता है, इस पे आप क्या कहेंगे, ऐसा तजाद क्यों है? तो इस पर डायरेक्शन जो पहले थी वही डायरेक्शन आज भी चल रही है, उसमें कोई तब्दीली नहीं आई है, जो प्रोजेक्ट्स हैं वो अभी तक इम्प्लीमेंटेशन फेज में नहीं, अप्रूवल फेज पे भी नहीं आए, तो क्या आपका कैंडिड व्यू है?
क्योंकि दोनों बातें एक दूसरे से लिंक करती हैं। BRT का प्रोजेक्ट वही है जो ऑरेंज लाइन है, जो लाहौर की जो मेट्रो बस है, और मैं भी कोई पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा, बट ये सवाल है जो आम लोग करते हैं कि कल अगर तनकीद थी तो आज तनकीद भी हुई है। जी, ये बात आप सही फरमा रहे हैं कि हमें एक चेंज, शार्प चेंज ऑफ डायरेक्शन चाहिए, और जब तक वो नहीं होगा हम नई सिम्त की तरफ नहीं बढ़ सकते। एक चेंज तो जैसे मैंने कहा कि एक साल के अंदर 600% बढ़ोतरी हुई है डेवलपमेंट बजट ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आप ये देखें कि एक साल के अंदर 126 अरब रुपए की प्रोजेक्ट जो हैं वो बजट के अंदर पिछले साल रखी गई थी नॉलेज इकोनॉमी की, और जब आप देखें कि 1 अरब रुपए टोटल मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का उससे पहले साल बजट था, तो 126 अरब रुपए की प्रोजेक्ट्स जो कि तकसीम हुई हुई हैं आईटी मिनिस्ट्री में, एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्रीज मिनिस्ट्री में, एचईसी में, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन में, लेकिन सारी की सारी का डायरेक्शन एक है, नॉलेज इकोनॉमी, चाहे वो एजुकेशन की प्रोजेक्ट्स हों, चाहे वो हाई वैल्यू एडेड एग्रीकल्चर की हों, चाहे वो आईटी रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हों जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, आईओटी वगैरह है, चाहे वो इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स हों, स्पेशल जोन्स कायम करना हो, तो एक डायरेक्शन तो यकीनन एक जबरदस्त तब्दीली आ रही है। और ये जो प्रोजेक्ट्स हैं इसकी मैं आपको लिस्ट भी भिजवा दूंगा, आप देख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट्स कौन सी हैं, और इसका इसमें एक यूनिवर्सिटी जो कि केपी गवर्नमेंट ने फंड की थी, पाकिस्तान ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी, वो अब तैयार है, 2 हफ्ते में इसका प्राइम मिनिस्टर साहब इनॉग्रेट करेंगे, वो भी प्राइम मिनिस्टर हरिपुर में, और इसमें ये पाकिस्तान ऑस्ट्रिया और चाइना का मुश्तरका ये प्रोग्राम है, लेकिन 100% फंडेड पाकिस्तान से ही है, और इसमें डिग्रियां जो है बाहर से ऑस्ट्रियन ऑस्ट्रिया से मिलेंगी या चाइना से भी मिलेंगी, तो डबल डिग्री सिस्टम होगा। तो ये प्रोजेक्ट ऑन ग्राउंड अब ये इनॉग्रेट हो जाएगा इंशाल्लाह 2 हफ्ते में, लेकिन ये मौजूदा हुकूमत ने नहीं किया था, ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने फंड किया था बिफोर इमरान खान, लेकिन इट वॉज ड्यू टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो अब प्राइम मिनिस्टर है, तो उस वक्त इन्होंने सपोर्ट किया जिसकी वजह से ये मटीरियलाइज हो गया। तो हमें यकीनन वी नीड अ शार्प चेंज ऑफ डायरेक्शन इसके अंदर, जब तक कि आप और उसके लिए आपको विजनरीज चाहिए इन द वेरियस मिनिस्ट्रीज विच जो समझते हो कि नॉलेज इकोनॉमी होती क्या है, उस पर जाना क्या है। सिंगापुर का जो मैंने जिक्र किया, स्मॉल कंट्री, एक बड़े मुल्क की तरफ चले जाएं चाइना, इंसान की तारीख में कभी आज तक इतनी बड़ी तादाद में लोग इतनी तेजी से तब्दील नहीं हुए जितना कि चाइना में हुए हैं। क्या वजह? ह्यूमन रिसोर्सेज। हर साल चाइना, पिछले साल की बात कर रहा हूँ, 6 लाख स्टूडेंट चाइना ने पिछले साल दुनिया की चोटी की यूनिवर्सिटीज और रिसर्च सेंटर्स को भिजवाए हैं। पिछले साल 5 लाख स्टूडेंट्स ट्रेन होकर MIT से, स्टैनफर्ड से, हार्वर्ड से, कैम्ब्रिज से, ऑक्सफर्ड से, स्टॉकहोम से वापस आए हैं। हर साल 5 लाख अफराद PhDs लेके या पोस्ट डॉक्टर ट्रेनिंग लेकर वापस आ रहे हैं, और सेंटर्स ऑफ एक्सलेंस पे उनको जमा किया जा रहा है। और ये जो है, ये कॉन्ग्लोमरेट्स जो है, यही वजह है। और फिर जो फाइनेंसिंग है, आप देखें साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे आप खर्च क्या करते हैं अपने GDP का। जब मैं मिनिस्टर ऑफ साइंस था मुशरफ साहब के जमाने में और HEC का चेयरमैन था, तो हम 0.14% ऑफ GDP से बढ़ाकर इसको तकरीबन 0.83% तक ले गए थे, यानी कि 8 गुना GDP के हिसाब से बढ़ गया था, लेकिन वापस अब घट के 0.2% के लगभग है, तो पिछले 10-15 साल में वापस घट गया। तो हमने कभी साइंस पे जोर नहीं दिया, यही हालत एजुकेशन की है कि तालीम को हमने कभी तरजीह नहीं दी, सिर्फ लिप सर्विस दी है। तो पैसे की कमी नहीं है, ये कहना कि पैसा नहीं है, आई डोंट एग्री टू इट, तरजीहात गलत हैं आपकी, तरजीहात जब तक अपनी सही नहीं करेंगे। और मेरी महातिर मोहम्मद मेरे अच्छे दोस्त हैं, उनसे मेरी बात हो रही थी मलेशिया में, तो मैंने कहने लगे, मैंने कहा कि आपने पैसा कहाँ से लाया आप ये मलेशिया को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, तो कहने लगे, उन्होंने यही बात की, बात उन्होंने कहा पैसे की कमी नहीं होती, तरजीहात की कमी होती है। मैंने अपने मिनिस्टर से कह दिया था कि आप पत्थर पे, पेट पे पत्थर बांध लीजिए और ये सोच लीजिए कि हमारी सबसे ज्यादा तरजीह जो है वो तालीम होगी, तालीम होगी और तालीम होगी। और यही वजह है कि मलेशिया ने जो तरक्की करी उसमें उसने ह्यूमन रिसोर्सेज को बहुत आगे रखा, और वही सिंगापुर ने किया। तो जब तक कि हम ये तब्दीली नहीं लाएंगे, और अब इमरान साहब फरमा रहे हैं अपनी स्पीचेस में कि अब टाइम है कि मैं नॉलेज इकोनॉमी की तरफ जाऊँ और स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज को
तब्दील करूं, लेकिन इसमें बहुत से मसाइल भी हैं। 18वीं अमेंडमेंट एक बहुत बड़ा मसला है कि आपने तकसीम कर रखा है स्कूल का निज़ाम, और उस सबको राजी करना और एक प्लेटफॉर्म पे लाना आसानी नहीं है। हायर एजुकेशन में भी देखिए, आपने तीन तीन HEC बना रखी हैं, एक फेडरल HEC है, दो प्रोविंशियल HEC हैं, और सब अपने अहकाम देते रहते हैं यूनिवर्सिटीज को। यूनिवर्सिटीज परेशान है कि इनकी बात माने या उनकी बात माने, तो हमने खुद ही मामला जो है वो बिगाड़ दिया है। तो इट्स अ रियली क्योटिक सिचुएशन है जिसको हमें ठीक करनी पड़ेगी। आपने बात की क्यूरिकुलम की, तो हमारी एक कॉन्वर्सेशन जो है वो शफकत महमूद साहब के साथ भी हुई, दिस वाज आवर सेकंड कॉन्वर्सेशन एंड वी हैव अ डिटेल्ड डिस्कशन ऑन द नेशनल क्यूरिकुलम। इस पे आपका क्या डिटेल वर्जन है, इससे क्या बेनिफिट्स आप देखते हैं और आपकी नॉलेज में है, आपकी नजर से गुजरा है सारा जो ड्राफ्ट है और इस पे क्या आपका व्यू है? मेरे ख्याल से ये डायरेक्शन तो सही है, लेकिन प्रॉब्लम गोज मच डीपर। खाली करिकुलम तो आप MIT का करिकुलम डाउनलोड कर लें, 5 मिनट में आप डाउनलोड कर लेंगे, आप कहेंगे अच्छा चलिए हम अपनी यूनिवर्सिटीज में MIT का कोर्स पढ़ाने लगते हैं या दुनिया के टॉप जो सिस्टम्स हैं कैम्ब्रिज के सिस्टम्स का टॉप। तो लेकिन बुनियादी सवाल है, असातिज़ा कहाँ से आएंगे, काबिल होती है? जब तक के आपके असातिज़ा काबिल नहीं होंगे, आपको उनको मुनासिब तनख्वाहें नहीं देंगे, और अपना सिस्टम जो है वो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग सिस्टम आप नहीं लेकर आएंगे जिसमें बच्चे जो हैं वो रट के इम्तिहान के अंदर सॉल्व करने के बजाय चीज़ें, बल्कि उसको समझें, अहमियत को बुनियादी उबूर हो उनके उनमें, ताकि वो समझ सकें कि क्या मसाइल हैं, उनको हल करने की काबिलियत हो, वो पैदा नहीं होती हमारे यहाँ। यही बुनियादी फ़र्क है मैट्रिक में और ओ लेवल में या इंटर में या ए लेवल में, कि वो प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच हम पैदा नहीं कर पा रहे। तो ये एक एक सही कदम है जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन उठा रही है, लेकिन जो मामलात हैं उससे कहीं ज़्यादा गहरे हैं जिनको हमें एड्रेस करना पड़ेगा, जिसके अंदर एक सिस्टम ऑफ एग्जामिनेशन का सिस्टम आपका अच्छा होना चाहिए, जो कि उनकी टेस्ट करे, उनकी एबिलिटी टू अंडरस्टैंड एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स, आपके असातिज़ा मुनासिब एजुकेटेड होने चाहिए। सिंगापुर में उन्होंने सबसे ज़्यादा जोर जो दिया वो असातिज़ा की काबिलियत के ऊपर दिया। तो इमारतों से नहीं बनते इदारे, इंसानों से बनते हैं, और उसमें सबसे अहम इंसान जो होते हैं वो असातिज़ा होते हैं, चाहे वो स्कूल हो, चाहे कॉलेज हो, चाहे यूनिवर्सिटीज़ हो। तो इसकी तरफ आपको ध्यान देना पड़ेगा। आपकी आवाज़ गायब हो गई है। ओके हमारे पास जो PhDs हैं वो आई थिंक 10 या 12 हज़ार PhDs हैं, और जो टोटल रिक्वायरमेंट हमारी 70-75,000 PhDs की है। इस पे आप कुछ रोशनी डालेंगे इसकी डिटेल्स पे? जी, आपके पास तकरीबन 14-15 हज़ार PhDs हैं इस वक्त, जो कि यूनिवर्सिटीज के अंदर, मेनली मैं यूनिवर्सिटीज की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा कुछ 1,000-2,000 जो है दूसरे इदारों में भी हैं, लेकिन जो यूनिवर्सिटीज में है वो तकरीबन 14,000 PhD हैं, और आपके पास जो स्टूडेंट्स हैं वो तकरीबन 14 लाख हैं। तो रेशियो जो है वो 100:1 है, फॉर एवरी 1 PhD यू हैव 100 स्टूडेंट्स। कैम्ब्रिज में देखें तो 6:1 का रेशियो है, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर में देखें तो 3:1 का रेशियो है, पाकिस्तान में कम अज़ कम 20:1 का रेशियो होना चाहिए, यानी कि 70,000 PhDs होने चाहिए आपको अगर 20:1 का रेशियो पहुँचना है। आज चाहिए 70,000, जबकि आप, तो मैंने कोशिश की थी जब मैं चेयरमैन HEC था, हमने 11,000 स्टूडेंट्स को बाहर भेजा PhDs के लिए, पोस्ट डॉक्टरल ट्रेनिंग के लिए। 97.5% रिटर्न रेट रहा मेरे ज़माने में। उस ज़माने में मेरी पूरी टीम थी, डॉक्टर सुहेल नकवी जिनको आप जानते हैं वो मेरे साथ थे और हम मिलकर ही काम कर रहे थे। मेरे से उनसे एक साल पहले डॉक्टर अक्रम शेख थे, जो डिप्टी चेयरमैन प्लानिंग कमीशन बाद में हो गए थे, वो भी मेरे साथ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रहे। और उसका नतीजा ये निकला कि नंबर एक, हिंदुस्तान जो था वो खासा परेशान हो गया था जो कुछ हम कर रहे थे, और 23 जुलाई 2006 को हिंदुस्तान टाइम में एक पूरी रिपोर्ट शाया हुई थी मेरे बारे में और HEC के बारे में, जिसका पाकिस्तान थ्रेट टू इंडिया, एग्जैक्टली पाक थ्रेट टू इंडियन साइंस, और फिर इंडिया ने ये तय किया कि वो भी HEC की तरफ इदारा बनाएगा HECI के नाम से, हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ इंडिया। लेकिन एक चीज जान के आपको खुशी होगी कि जो रिसर्च का माहौल था वो यूनिवर्सिटी में तब्दील होना शुरू हुआ, और 2001 में हम 400% पीछे थे हिंदुस्तान से रिसर्च पब्लिकेशंस
पर मिलियन पॉपुलेशन पर कैपिटा बुनियाद पे 400%, लेकिन 2017 में हमने ओवरटेक किया इंडिया को, ओवरटेक किया, और 2018 में हम 20% आगे हो गए, 2019 में हम तकरीबन 25% अब आगे हैं इंडिया से इन टर्म्स ऑफ रिसर्च पब्लिकेशंस इन इंटरनेशनल इंपैक्ट फैक्टर जर्नल्स पर कैपिटा। एक्चुअल तादाद में इंडिया ज्यादा है, लेकिन पॉपुलेशन को सामने रखें तो अब हम पाकिस्तान आगे बढ़ गया, विच इज नॉट अ स्मॉल अचीवमेंट फॉर अ कंट्री, एंड दैट इज द इंपैक्ट दैट आई एंड माय टीम हैड एट दैट टाइम on on the higher education sector. एक long term impact. अच्छा, इसके बाद अगर हम बात करते हैं higher education commission की, तो हम ये देखते हैं the higher education in Pakistan has received a setback in recent years. अगर हम दूसरी तरफ देखते हैं तो India has just announced a very progressive education policy. What reforms would you suggest or recommend, including perhaps an amendment to the HEC 2002 ordinance? Particularly in view of the 18th amendment that would make the HEC a dynamic organization again. Is pe aapka kya view? Ji, baat ye hai ki jab HEC establish hua tha to jo chairman HEC had the status of a federal minister, but what was more important was that the executive director of HEC had the status of a federal secretary and could approve their own DDWP level projects. Yani ke Sohail Naqvi ka jo status tha wo federal secretary ka tha, और हम जो थे अपने आप ही DWP लेवल की जो प्रोजेक्ट्स थी जो कि अब 2 अरब तक जाती हैं, उस जमाने में कम थी, 40 करोड़ थी, तो वो हम खुद अप्रूव करते थे और समरीज भी डायरेक्ट भिजवाते थे। उसके बाद स्टेटस वापस ले लिया गया फेडरल सेक्रेटरी का सोहेल नकवी से। उसके बाद नई HECs बन गई, एक सिंध HEC बन गई, फिर पंजाब HEC बन गई, और फिर एक इट इज अ कम्प्लीट chaos इन द मोमेंट। तो हमें वापस उसी पैरामीटर्स पे आना चाहिए जो शुरू में HEC एस्टैब्लिश हुई थी। देयर शुड बी वन फेडरल HEC कंट्रोलिंग द एंटायर एजुकेशन सेक्टर, और लेकिन यूनिवर्सिटीज की ऑटोनॉमी बहुत जरूरी है। HEC बहुत ज्यादा इंक्लूसिव हो गई है, और मैं बार बार जिस जमाने में हमने कानून बनाए थे तो हमने ख्याल रखा था कि यूनिवर्सिटीज जो है उनकी अपनी सिंडिकेट, अपने सेनेट, अपने एकेडमिक काउंसिल्स होते हैं, दे शुड बी कम्प्लीटली ऑटोनॉमस, and somebody sitting in Islamabad should not tell them ki bhai ye padhao ye na padhao ye karo ye na karo. Universities ki apni autonomy jo hai ye bahut ahem hoti hai usko aage badhne ke liye. Aap usko zarur naape, ranking kare, unko quality assurance system lekar aaye aur dekhe kya perform kar rahe hain, lekin unko unki autonomy pe aapko dakhal andaaz nahi hona chahiye, kyunki hona shuru ho gaya hai jiski wajah se kafi difficulties ho rahi hain bahut si universities ko. To pure 18th amendment ki wajah se भी काफी नुकसान हुआ है पूरे तालीमी निजाम को, और ये जो है इस अगर आपको तालीम को सही करना है तो स्कूल कॉलेज लेवल एजुकेशन तो बिल्कुल ही निगलेक्टेड है, ना प्रोविंसेस ज्यादा ध्यान देती हैं, ना HEC के परव्यू में आता है वो, और कॉलेजेस जो है वहाँ पे ही से जो स्टूडेंट निकलते हैं वो यूनिवर्सिटी में आते हैं, तो वो जो जब तक कि आपने कॉलेज एजुकेशन को भी ठीक नहीं करेंगे, स्कूल एजुकेशन को ठीक नहीं करेंगे, जब तक यूनिवर्सिटी एजुकेशन को ठीक होना बहुत मुश्किल है। इट हैज टू बी अक्रॉस द बोर्ड, थ्रू आउट आपको तब्दीली लानी पड़ेगी। अगर आप 2-3 मिनट मुझे दें, मैं जरा सा आपको बिल्कुल दुनिया में हो क्या रहा है, मैं एक फील्ड ले लेता हूँ मिसाल के तौर पे बायोटेक्नोलॉजी। जो लाखों साल लगते थे नए पौधों को इजाद में एवोल्यूशन होने में, अब आप 2 हफ्ते में एक नई स्पीशीज को डेवलप कर सकते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के जरिए। एक टेक्निक है जो क्रिस्पर कैस कहलाता है, इट्स अ मॉलिक्यूलर सीजर्स, कैंची की तरह है, समझे मॉलिक्यूलर सीजर्स हैं, जिसे आप एक पौधे की जीन्स काट के दूसरे के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रांसफर कर सकते हैं। आज अंधे जो है अपनी जबान से देख सकते हैं, दे आर डिवाइसेज विच हैव बीन डेवलप्ड विच अलाउ पीपल टू सी थ्रू द नर्वस सिस्टम ऑफ देयर टंग। आज ऐसे मटीरियल डेवलप हो गए हैं, ग्रेफीन जैसे है जो कि लोहे से 200 गुना ज्यादा मजबूत है, and it is finding multitude of applications. Isi tarike se agar aap neuroscience ke andar jaye to ajeeb o ghareeb duniya hai, aur Alzheimer's, Parkinson's, epilepsy badi tezi se tarakki ho rahi hai isme, aur mera bhi kafi kaam isse related hai, humne anti epileptic drugs develop kiye hain. To aaj kal jo hai ki jo 3D printing ki taraf jaye to human organs are being produced, kidneys jo hain, insaan ke gurde, insaan ka jigar, ये 3D printing से living are being produced through 3D printing. So ये knowledge economy की बात है, और जो 100,000 अरब
डॉलर की जो मैं बात कर रहा था, 100 trillion dollars का जो इम्पैक्ट अगले 5-6 साल में मैकेंजी ग्लोबल, वो दैट इज इन्वेस्टमेंट्स इन दीज काइंड ऑफ फ्यूचरिस्टिक एरियाज, जो नई और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं। जब तक आप अपने रुख इधर नहीं करेंगे, आपका एवरेज एज इस मुल्क का, ये बहुत बड़ा एडवांटेज है, वो 22 साल है। द मीडियन एज, मीडियन एज इज ओनली 22 ईयर्स। यू हैव अ यंग पॉपुलेशन, डेमोग्राफिक बहुत बड़ी एडवांटेज है आपको। आज आपके 65 साल से उम्र के सिर्फ 4% लोग हैं जो 65 साल से ज्यादा हैं, और ये वजह है कोविड से भी अल्हम्दुलिल्लाह हम जो एक बचे रहे काफी हद तक, वो यंगर एज की वजह से हम बचे रहे। तो लेकिन आप जब तक फोकस नहीं करेंगे इनकी तरफ, योर स्कूल, योर कॉलेज, योर यूनिवर्सिटी, और फिर लिंकेजेस टूवर्ड्स इंडस्ट्रियल एंड एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट, जब तक आगे नहीं बढ़ सकते। और यही वजह है कि जो न्यू एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज की जो यूनिवर्सिटी कायम हो रही है, पीएम हाउस के पीछे जो जमीन है, उसमें हमने इसी पे फोकस किया है। और उसमें हमने जो टॉप प्रोफेसर्स हैं कैनेडा में, पाकिस्तानी हैं, और यूके में, और दूसरे हैं अपसाइन है, जवाद दार वगैरह के कॉलीग, उन सबको इन्वॉल्व कर रखा है इन प्रोग्राम्स में। हम थोड़ा सा अपनी डायरेक्शन चेंज करते हैं और हम बात करते हैं जो दुनिया में डेवलप इकोनॉमीज हैं, जो मोस्ट डेवलप इकोनॉमीज हैं, उसमें यूएसए है, जर्मनी है, फ्रांस है, जहाँ पे हाईटेक पे काम हो रहा है, इसराइल है, जापान है, वहां पर हम ये देखते हैं कि जो उनके डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस हैं, जो हाईटेक कॉम्प्लेक्सेस हैं, उनकी और प्राइवेट सेक्टर की पार्टनरशिप्स होती है। अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तान में जो हमारे डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस हैं, उनकी और प्राइवेट जो सेक्टर हमारा है, जो बिजनेसेस हैं, उनकी आपस में कोई कोलैबोरेशन ही नहीं है। इस हवाले से कोई प्लानिंग हमें नजर नहीं आती पिछले 70 साल में। अगर हम देखते हैं अमेरिका में, तो 55% जो आपका रिसर्च एंड डेवलपमेंट का जो एक्सपेंडिचर है, वो डिफेंस एजेंसीज के थ्रू जनरेट होता है, जिसमें वो यूनिवर्सिटीज को सपोर्ट करते हैं, लाइक स्टैनफोर्ड, MIT, हार्वर्ड, फिर जो उनके रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं लाइक डार्पा है, और इस किस्म के बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं। पाकिस्तान में इस हवाले से आप क्या देखते हैं कि ये चीज क्यों नहीं हुई, और इस हवाले से आपकी कोई बात, आप पिछले 20 साल से मतलब सारे गवर्नमेंट्स के साथ उनको एडवाइस करते हैं, तो क्या आपकी इस पे व्यू है, हम क्यों इस हवाले से कोई डेवलपमेंट नहीं कर रहे, इस पे हम क्यों कोई प्लान नहीं बना रहे? ये बहुत बड़ा मिसिंग एरिया है जिसपे बहुत अच्छी प्रोडक्ट आपकी डेवलपमेंट हो सकती है, जो बड़ा बेनिफिशियल है हमारी स्टेट के लिए। जी, जो हमने 4-5 प्रायोरिटी एरियाज आइडेंटिफाई किए हैं नॉलेज इकोनॉमी के, उनके अंदर एक प्रायोरिटी एरिया यही है, प्रोडक्शन ऑफ हाई टेक्नोलॉजी डिफेंस प्रोडक्ट्स। बाकी जो प्रायोरिटी एरियाज हैं, उसमें एडवांस्ड एग्रीकल्चर है, उसमें इंडस्ट्रियल बायोटेक्नोलॉजी है, उसमें IT रिलेटेड जो है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इस तरह की चीजें हैं, उसमें मिनरल्स हैं, मादनियात। लेकिन एक जो 1 of the 5 मेजर एरियाज इज डिफेंस प्रोडक्शन, और इस सिलसिले में मैं क्लोजली इंटरेक्ट कर रहा हूँ अपनी डिफेंस एजेंसीज से। मेरी 2 दफ़ा मुलाकात जनरल बाजवा से भी हुई है, जिनके साथ डिटेल डिस्कशंस हुए हैं, और मुख्तलिफ एजेंसीज से, ताकि हम जो है अपने यूनिवर्सिटीज को और अपने डिफेंस एजेंसीज की रिक्वायरमेंट्स को आपस में मिलाएं और उनके जो नीड्स हैं उनको पूरा कर सकें। इसको हमें बहुत एहतियात से चलना पड़ेगा, क्योंकि बहुत आसानी से फिर वो ब्लैकलिस्ट भी हो जाती हैं ऐसे इदारे जो कि डिफेंस रिलेटेड काम कर रहे होते हैं, और फिर इक्विपमेंट मंगाना बहुत मुश्किल हो जाता है मगरिब से। मैं बहुत से अपने इदारों को जानता हूँ, कुछ यूनिवर्सिटीज के रिसर्च सेंटर्स को भी, जहाँ 10-10, 15-15 साल तक पाबंदी लगी रही कि वो बाहर से कुछ सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट या केमिकल्स इम्पोर्ट ही नहीं कर पाते थे। तो फौरन जो है, जापान है, अमरीका है, यूरोप के ममालिक हैं, जहाँ ये बात आती है कि ये डिफेंस के साथ कोलेबरेट कर रहे हैं, खुद उनके लिए सब चीज सही है, हम करने जाते हैं तो सब गलत है, और वो फौरन जो है वो रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं। तो इस वजह से इसमें बहुत एहतियात से चलना पड़ेगा। लेकिन बहुत से डिफेंस की ऐसी एप्लीकेशन हैं जो कि सिविल एप्लीकेशन हैं, और उसमें हम बहुत फायदा उठा सकते हैं। तो उन एरियाज के अंदर हम मिलकर साथ काम कर रहे हैं, और दिस इज 1 of the 5 प्रायोरिटी एरियाज, जैसे मैंने कहा, हमारे नॉलेज इकोनॉमी टास्क फोर्स की, ताकि हम मिलकर काम करें। और बहुत सी डुअल एप्लीकेशन है, उसको तो आप कुछ नहीं कर सकते, पर देर आर मेनी सच एप्लीकेशन, और इसमें यकीनन बहुत डार्पा का आपने जिक्र किया, और बिल्कुल आपने सही फरमाया कि 50% से ज्यादा जो इन्वेस्टमेंट R&D में इस वक्त हो रही है अमेरिका में, वो डिफेंस 55% से ज्यादा वो डिफेंस एजेंसीज, डिफेंस जो उनके नासा है, US Air Force है,
ऑफिस ऑफ नेवल रिसर्च है वगैरह वगैरह, ये सब जो है इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं हमारे यहाँ भी। लेकिन हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो डिफेंस के जो हमारे अपने जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनमें R&D का कंपोनेंट बहुत कम रखते हैं और होना चाहिए, तो दिस इज रियली अ बिग प्रॉब्लम। नॉलेज इकोनॉमी से तो मैं किसी हद तक वो कोशिश कर रहा हूँ कि अपने तौर पे करूँ, लेकिन जब तक कि वो खुद नहीं सोचेंगे, और मैं बार बार ये कहता रहा हूँ जब भी मैं नेवल चीफ से मिला या आर्मी चीफ से मिला कि कम अज कम 10% आप अपना बजट जो है वो R&D की तरफ रखें और उसमें यूनिवर्सिटीज और दूसरे रिसर्च सेंटर्स को लिंक करें, ताकि वो जो है फिर आपको बहुत आसानी होगी आगे तेजी से बढ़ने की। तो आई होप दैट वी हैव टू, बट यू आर क्वाइट राइट इन पॉइंटिंग आउट दिस मेजर इशू दैट वी शुड बी एड्रेसिंग। आपकी क्या रिकमेंडेशंस हैं जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट है उसको प्रमोट करने में इन द फील्ड ऑफ हायर एजुकेशन रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी बिजनेस, क्या रिकमेंडेशंस आपकी? इसके अंदर जो पूरा एरिया है इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप को हमें प्रमोट जो करना है वो इसी तरह हो सकता है, जैसे कि मैंने आपको जिक्र किया कि मैं पाकिस्तान ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी जो बना रहा हूँ उसका सेंटर पीस जो है वो टेक्नोलॉजी पार्क है। उसके लिए हमने $10 million अलग रखे हैं फॉर VC वेंचर कैपिटल फंडिंग और नई प्रोडक्ट्स नई प्रोसेस डेवलप ताकि हों और कमर्शलाइज हों। तो उसमें हमारी इंडस्ट्री और ऑस्ट्रियन इंडस्ट्री और चाइनीज इंडस्ट्री और हमारे इंस्टीट्यूट्स और चाइनीज इंस्टीट्यूट्स और ऑस्ट्रियन इंस्टीट्यूट्स फोकस्ड ऑन सिंगल प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट लें कि साहब ये है ये बनानी है और फिर मिलकर इसको बनाना है और फिर IP जो है वो शेयर करनी है। तो ये पूरा प्रोग्राम जो है वो यूनिवर्सिटी की कामयाबी इस बात से नहीं जानी जाएगी कि आपने कितने PhDs प्रोड्यूस किए या कितने रिसर्च पब्लिकेशंस करी, बल्कि कितने प्रोडक्ट्स आपके बैनुल अक्वामी तौर पे पैटेंट हुए, कितने प्रोडक्ट्स कमर्शलाइज हुए, उस कमर्शलाइजेशन का कितना मैग्नीट्यूड है, पाकिस्तान को क्या फ़ायदा हुआ, बैनुल अक्वामी इम्पैक्ट उसका क्या हुआ, एक्सपोर्ट्स कितनी आपकी बढ़ी इससे, इम्पोर्ट्स किस हद तक सब्स्टिट्यूशन हुई। तो ये विजन जो है ये सारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लाना चाहिए। आप अगली दफ़ा मेरे इदारे में आइएगा कराची यूनिवर्सिटी में जो इंटरनेशनल सेंटर फॉर केमिकल एंड बायोलॉजिकल साइंसेज है, अभी हमने वैक्सीन का भी क्लिनिकल ट्रायल्स का चाइनीज कंपनी से कोविड के खिलाफ अभी एग्रीमेंट साइन किया है जो ड्रैप ने अप्रूव किया है। तो इसमें जो 35 कंपनियां इस वक्त काम कर रही हैं हमारे एंटरप्रेन्योरशिप फैसिलिटी में न्यू बिजनेस डेवलपमेंट के लिए और न्यू आइडियाज को प्रोडक्ट्स में बनाने के लिए, और एक और बिल्डिंग तैयार हो गई है जहाँ 40 कंपनियां और आ रही हैं, तो और एक तीसरी बिल्डिंग अब तैयार हो रही है। तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोशन फैसिलिटी और सेंटर्स होंगे वो यहाँ वाकई होंगे, तो आप किसी वक्त आइएगा तो आपको दिखाएंगे। तो लेकिन ये हर यूनिवर्सिटी के अंदर ये होना चाहिए ताकि हम जो है अपनों सिर्फ रिसर्च पब्लिकेशंस पे बेसिक रिसर्च की अपनी अहमियत होती है, लेकिन अब हमारे पास एक इतना फाउंडेशन बन चुका है, इतने हजारों लोग अब PhDs करके आ चुके हैं बाहर से और रिसर्च में इन्वॉल्व हैं, कि अब हमें अप्लाइड रिसर्च की तरफ अब तेजी से बढ़ना चाहिए ताकि उसका इम्पैक्ट आम आदमी की जिंदगी पे आना शुरू हो। I urge all my participants also to visit this institute in Karachi. I visited several times. Dr. Atta hosted me several times, and this is really an eye opener. हमें पता नहीं होता कि वहाँ पे हो क्या रहा है. और मैंने आके जब भी लोगों से शेयर किया, हमारे कुछ कनाडा से दोस्त आए, उनको हम लेके गए. और this is really an eye opener. This is worth visiting for anyone in Karachi or anyone in Pakistan. This is the UNESCO Center of Excellence in the region. This is the WHO Center of Excellence. This is the OIC Center of Excellence. 120 जर्मन स्टूडेंट्स आ चुके हैं पिछले 5-6 साल में यहाँ पढ़ने के लिए, तो एडवांस कंट्रीज आर कॉन्स्टेंटली सेंडिंग स्टूडेंट्स आल्सो हियर फॉर ट्रेनिंग। और अब हमने पाकिस्तान का नेशनल सेंटर फॉर वायरोलॉजी वायरस रिसर्च, ये पहला सेंटर था जो हमने कायम कर लिया था, और अच्छा ही हुआ कि ये सेंटर मौजूद था, क्योंकि जैसे ये कोविड आया तो फौरन हमने ये कोविड की टेस्टिंग फैसिलिटी शुरू कर दी यहाँ पर, 2000 टेस्ट पर डे। और एक यहाँ पे जीनोमिक्स का बड़ा अच्छा सेंटर, जेनेटिक इंजीनियरिंग का, जो इतफाक से मेरे वालिद के नाम से ही मंसूब है क्योंकि मेरी कुछ पर्सनल सेविंग से बनाया हमने, उसमें पूरा इस वायरस का स्ट्रक्चर हमने किया है। और पता चला है कि 8 जगह पे, ये कोरोना वायरस की बात कर रहा हूँ जो पाकिस्तान में है, 8 जगह पे म्यूटेशन हो चुकी हैं इसमें उस वायरस के मुकाबले में जो चाइना में पाया जाता है। तो इसका सारा स्ट्रक्चर पाकिस्तान में यहीं पे हमारे इदारे के अंदर ही किया गया। आपने एक और यूनिवर्सिटी का मुझसे जिक्र किया था 2017 में, जो पंजाब में आपने बनाई थी, जिस तरह आपने अभी ऑस्ट्रिया के साथ बनाई है, हरिपुर स्टार्ट हो रही है, किस तरह से आपने पंजाब में, वो किस कंट्री के साथ की, क्या डिटेल्स हैं अगर हमारे पार्टिसिपेंट्स से आप शेयर करें? जी, वो पाकिस्तान इटालियन इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में लाहौर नॉलेज पार्क में बना रहा था, और इटली की कई टॉप यूनिवर्सिटीज जो थी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज वो राजी हो गई थी, और लाहौर नॉलेज पार्क ने इसके लिए जमीन भी दे दी थी। लेकिन फिर हुकूमत चेंज हो गई और वो प्रोजेक्ट वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट को फंड करना था,
तो पंजाब गवर्नमेंट में उस जमाने में शहबाज शरीफ साहब से मेरी मुलाकात हुई थी, कई मुलाकातें हुई थी। उन्होंने वायदा किया था कि वो फंड करेंगे, उसके बाद वो चेंज हो गए। अब जो नए हमारे मौजूदा जो चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं, इनसे भी मैं मिला, उनसे मैंने कहा तो उन्होंने कहा कि आप इंटीरियर ऑफ पंजाब में बनाएं, यहाँ क्यों बना रहे हैं। मैंने कहा वो इटालियन से मामला आगे बढ़ चुका है, इतना हम आप तब्दील नहीं कर सकते, वो यहाँ आने के लिए तैयार थे। अब हम कहते हैं इस स्टेज पे कि साहब हमारी हुकूमत बदल गई है और अब आप लाहौर का ख्याल छोड़ें, अब आप कहीं और इंटीरियर पंजाब में जाएं, तो वो नहीं मानेंगे। तो मामला वहीं का वहीं रहा। अब ये जो इनॉग्रेशन होगी इंशाल्लाह 2-3 हफ्ते में जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इनॉग्रेट करेंगे, तो मैं उनसे प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा कि साहब उस प्रोजेक्ट को भी रिवाइव करें। और जो मेरी ओरिजिनल स्कीम थी कि जैसे IITs इंडिया ने मुख्तलिफ ममालिक के साथ बनाए थे, इसी तरह मैं पाकिस्तान जर्मन और ऑस्ट्रियन यूनिवर्सिटी लाहौर में बना रहा था, स्वीडिश सियालकोट में, चाइनीज इस्लामाबाद में, इटालियन और फ्रेंच और कोरियन कराची में, दोबारा पूरी स्कीम मैं दोबारा रिवाइव करना चाहता हूँ, क्योंकि वो पूरी की पूरी तैयार थी और क्लासेस स्टार्ट होनी थी, लेकिन फिर वो चेंज ऑफ गवर्नमेंट हुई 2008 में और वो पूरी स्कीम जो थी वो इवेपोरेटेड अनफॉर्चुनेटली, वो सारा का सारा हमारी मेहनत जो थी वो जाया हो गई थी उस वक्त। अच्छा, एक और मैं आपसे बात करना चाहूंगा सोशल एंटरप्राइज के हवाले से, कि जो सोशल एंटरप्राइज का जो कॉन्सेप्ट है वो उसका मोमेंटम ग्लोबली वो गेन हो रहा है, और इसमें इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि पाकिस्तान में हम इसको किस तरह से एक्सप्लोर करें, किस तरह से हम प्रमोट करें? मेरे ख्याल से इसमें हमें कुछ एरियाज आइडेंटिफाई करने चाहिए ताकि जो इन्वेस्टर्स हैं और जो आते हैं सोशल एंटरप्राइज को प्रमोट करने के लिए, उनके पास कुछ रेडीमेड प्रोजेक्ट्स हों जिसमें वो देख सकें कि इसमें हम आते हैं तो इसका ये इम्पैक्ट होगा और इससे ये फायदा हो सकता है। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। अभी 3-4 रोज पहले की बात है कि ओपन स्कूल्स का आइडिया, जैसे ओपन यूनिवर्सिटीज होती हैं, वो ओपन स्कूल क्यों नहीं हम कायम कर सकते? दिस कैन बी डन एट अबाउट 5-7% ऑफ द कॉस्ट्स ऑफ नॉर्मल स्कूल्स, और इंडिया में और नैम्बिया में ये स्कूल्स कायम हो चुके हैं एंड दे आर रनिंग सक्सेसफुली। तो मैंने अभी मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन को पूरा कॉन्सेप्ट लिखकर भेजा है, और इसमें कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग जो है वैंकूवर में कैनेडा में, वहाँ पे कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग एक इदारा है जिसके मैं बोर्ड ऑफ गवर्नर्स पे 6 साल रहा था, तो उन्होंने ये कमिट भी किया है। और शायद आप जानते हो डॉक्टर नवीद मलिक जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे पहले लाहौर के, वो भी अब उसी ऑर्गेनाइजेशन में है कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग में। तो ये हम आसानी से ओपन स्कूल्स कायम कर सकते हैं यहाँ पर। तो इस तरह के प्रोग्राम्स, टेंजिबल प्रोग्राम्स, लो कॉस्ट हाई इम्पैक्ट, जिससे गुरबत दूर हो, उसमें चाहे वो पीने का पानी के प्रोग्राम्स हों, चाहे वह तवानाई के हों, चाहे वो तालीम के हों, इस तरह के प्रोजेक्ट्स बने बनाए आएंगे तो फिर हम जा सकते हैं और अपने इंडस्ट्रीज के पास जा सकते हैं, भाई टेक दिस और इससे ये इम्पैक्ट होगा, व्हाई डोंट यू स्टार्ट अ पायलट ऑन दिस, और देन इट कैन बी डन। जब तक एक वेरी क्रिस्टलाइन तरीके से चीजें सामने नहीं आएंगी, जब तक सोशल एंटरप्राइज को बढ़ाना जो है वो जरा मुश्किल है। अच्छा, हम बात करते हैं CPAC की। CPAC इस चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर एक स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट जरूर है, वो उसका एक पूरा रोड मैप है, सब कुछ है। आप इसको किस तरह से देखते हैं नॉलेज इकोनॉमी के लिंक से, और किस तरह से इस प्रोजेक्ट के थ्रू हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर पे बात कर सकते हैं? बिकॉज के रोडें बन जाएंगी, एक कॉरिडोर पूरा तैयार हो जाएगा, लेकिन जो असल हमें करना चाहिए वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर पे बात करनी चाहिए। हमारी जो लोकल इंडस्ट्री है उसको हमें प्रमोट करना चाहिए, इंस्टेड के हम आपके जो है वो ट्रेडिशनल चीजों पे काम कर रहे हो, अगर हम हाई टेक चीजों पे जाके काम करें और चाइना से हम उस हवाले से सपोर्ट, इस पूरे इशू पे आपका क्या व्यू है? बिकॉज दिस विल बी अ गेम चेंजर एक्चुअली फॉर पाकिस्तान, नॉट ओनली द कॉरिडोर। शायद आप जानते हो मैं पिछले 40 साल से रेगुलरली चाइना जा रहा हूँ और मेरे बड़े स्ट्रॉन्ग कॉन्टेक्ट्स हैं चाइना के साथ। मुझे इस साल 10 जनवरी को प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने चाइना का हाईएस्ट नेशनल अवार्ड भी दिया है, जो एक खास सेरेमनी थी फॉर डेवलपिंग लिंकेजेस विद चाइना, जो उनका नेशनल साइंस एंड टेक्नोलॉजी कोलैबोरेशन अवार्ड है। और पिछले साल अक्टूबर में मेरे नाम से एक बहुत बड़ा इदारा चाइना में मंसूब हुआ है, रिसर्च का इदारा, जिसमें फवाद चौधरी साहब एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर थे। तो आई हैव वेरी स्ट्रॉन्ग लिंकेजेस विद चाइना। तो जो अक्टूबर पिछले साल अक्टूबर की जो विजिट थी, जिसमें जैसे मैंने अर्ज किया फवाद चौधरी साहब भी मेरे साथ ही थे और हम उस फंक्शन में जा रहे थे जो मेरे नाम से जो इदारा बन रहा था, तो बीजिंग में जो मिनिस्टर ऑफ साइंस है वहाँ के, वो मेरे जानने वाले हैं और उससे पहले भी वो आते रहे, मैं तो उनसे हम दोनों जाके मिले। और मैंने उनसे ये अर्ज किया कि देखिए, अगर आप पाकिस्तान को CPAC को वाकई हमें एक
सक्सेस बनानी है तो इसमें द सिंपल थिंग टू डू इज मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट ऑफ हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स, मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट ऑफ हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स खाली। और मैं इमरान साहब से प्राइम मिनिस्टर भी ये कहता हूँ कि ये अगर एक लाइन आप अपना लिख ले अपने पास और इसको अपने नेशनल पॉलिसी बना लें, क्योंकि दिस इज द सीक्रेट ऑफ सक्सेस ऑफ ऑल दीज कंट्रीज, द एबिलिटी टू मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स। हाई वैल्यू प्रोडक्ट्स जाहिर हो जाएंगी, नॉलेज इकोनॉमी हो जाएगी। हाई वैल्यू से क्या मुराद, उसमें बायोटेक प्रोडक्ट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, फार्मास्यूटिकल्स हैं, आईटी है, एआई प्रोडक्ट्स हैं, इंजीनियरिंग गुड्स हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, दिस होल एरिया जहां आप 1% से कम है, आपके 60% जो है वो लो वैल्यू एडेड टेक्सटाइल्स हैं और उसमें फंसे हुए हैं, जब भी 25 अरब डॉलर में फंसे हुए हैं, जबकि बांग्लादेश तक आपसे कहीं आगे बढ़ गया है। तो यू हैव टू चेंज योर डायरेक्शंस। तो उसमें उन्होंने, ही वाज डिलाइटेड एट दिस, ही सेड राइट। मैंने कहा इसमें 4 पार्टनर्स होंगे, आपकी इंडस्ट्री, हाईटेक इंडस्ट्री से, वी डोंट वांट योर लो वैल्यू एडेड इंडस्ट्री, ओनली हाईटेक इंडस्ट्री जो आपकी है, शेंजेन में है और दूसरी जगह पर है, हमारी इंडस्ट्री, आपके रिसर्च के इदारे और हमारे रिसर्च के इदारे, और ये फोरसम के होगा फोकस्ड ऑन इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स। तो ही एग्रीड टू दिस, इट वॉज मिनेटेड, उन्होंने नॉमिनेट कर दिया अपनी तरफ से। हम जब मैं वापस आया तो हमने फिर जनरल आसिम बाजवा को अपनी तरफ से नॉमिनेट कर दिया, चेयरमैन है सीपैक के, मैं जनरल बाजवा से मिला भी, एंड नाउ दे आर टॉकिंग टूगेदर, आवर एज अ रिजल्ट ऑफ दिस फॉर्मेशन ऑफ दिस ज्वाइंट कमिटी ऑन मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट ऑफ हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स। उसके साथ फिर टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स लिंक्ड होंगे, उसके साथ रिसर्च इंस्टीट्यूट्स लिंक्ड होंगे, बट वो ऑल बी डायरेक्टेड एट प्रोडक्ट एंड डेवलपमेंट फॉर एक्सपोर्ट्स। तो दिस इज समथिंग व्हिच इज एग्रेसिवली एंड एक्टिवली गोइंग ऑन नाउ, एंड आई एम वेरी होपफुल इंशाल्लाह कि इसके नतीजे आपके सामने आने शुरू होंगे। उसमें मोबाइल टेलीफोन्स की मैन्युफैक्चर भी है, कार मैन्युफैक्चर भी, हम तो खाली स्क्रू कसते हैं, कार हम बेसिक मैन्युफैक्चर तो नहीं कर रहे हैं, हमारे यहाँ इंजन और गियर बॉक्स वगैरह तो नहीं होते, क्योंकि वो डिलीशन प्रोग्राम जो था वो दैट वाज टेकन फॉर अ 6 ईयर, उसको कभी हम अमल नहीं हुआ। तो इसी तरीके से सो वी नीड टू गो इनटू दिस, और सीपैक इज अ वंडरफुल अपॉर्चुनिटी, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए, अगर हम सही मायनों में कुछ प्रोडक्ट्स लें, चाहे वो बायोटेक फार्मास्यूटिकल्स हो, बायो फार्मास्यूटिकल्स ले लें, इंजीनियरिंग गुड्स ले लें, इलेक्ट्रॉनिक्स ले लें, बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज हैं इस वक्त। और लेकिन उनकी टॉप इंडस्ट्रीज, हुआवे से मैं मिला उनके सीईओ से, वो यहाँ आके इन्वेस्ट करें और कुछ प्रोडक्ट डेवलपमेंट यहाँ करें, तो दे आर ऑल विलिंग। लेकिन मैंने फिर प्राइम मिनिस्टर साहब से यही अर्ज किया कि आप जो भी वो मरात मांगे आप दें, 2-3 बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट एक दफा यहाँ पे अट्रैक्ट हो जाते हैं तो फिर पीछे पीछे 10 और 15 और 50 और आएंगे, ताकि इट विल बी अ ट्रेंड सेटर। सो जैसे कि मैंने उस जमाने में आईटी इंडस्ट्री को 15 साल की टैक्स छूट दी थी जब मैं मिनिस्टर था आईटी का, तो उसकी वजह से $30 मिलियन से बढ़कर कोई $3 अरब तक हमारी आईटी पहुंच गई थी, लेकिन दैट काइंड ऑफ पॉलिसीज वर नॉट कंटिन्यूड, एंड एज यू आर सेइंग पीपल आर फ्रस्ट्रेटेड नाउ बिकॉज थिंग्स। तो इसको इसी तरीके से हमें इन एरियाज में भी आपको लंबी टैक्स छूट देनी होगी और लो कॉस्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करनी होगी, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आपको कॉस्ट बेयर करनी पड़ेगी, ताकि उनके कुछ 3-4 बड़े जायंट्स आ जाएं यहाँ और शुरू कर दें अपना काम, और फिर उसके बाद पीछे देन यू विल हैव अ होल रेंज ऑफ न्यू कंपनीज, डिफरेंट कंपनीज फ्रॉम चाइना व्हिच विल बी कमिंग इन इंशाल्लाह। आपकी जो गुफ्तगु प्राइम मिनिस्टर जनरल बाजवा से हुई, उस पर उनका क्या फीडबैक था, जो आपकी रिकमेंडेशंस थी नॉलेज इकोनॉमी विद द सीपैक, और जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे हैं, जो हम प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं, जो पाकिस्तानी इंडस्ट्रीज और चाइनीज इंडस्ट्रीज की कोलैबोरेशन की हम बात कर रहे हैं फॉर द हाई टेक प्रोजेक्ट्स, दे वर बोथ वेरी पॉजिटिव, प्राइम मिनिस्टर भी और आसिम बाजवा साहब भी, दे वर बोथ वेरी पॉजिटिव। एंड इसमें हमें ये ख्याल रखना चाहिए कि चाइना विल लुक आफ्टर इट्स ओन इंटरेस्ट्स, हमारे दोस्ती अपनी जगह होगी, लेकिन हमें अपने आप को उनके जूतों में खड़े होकर सोचना पड़ेगा कि उनके लिए क्या फायदा है। सो वी मस्ट, हर प्रोजेक्ट में हमें उनका फायदा पहले देखना होगा, फिर अपने फायदे देखना होगा, तो वो वाकई आएंगे यहाँ पर और इन्वेस्ट करेंगे। तो वी हैव टू सी जी बिल्कुल, सो ये बहुत अहम है। तो अब मुझे बहुत उम्मीद है कि अब जो नेक्स्ट फेज के अंदर आपके पास यहाँ मुख्तलिफ सनतें चाइना के साथ मिलकर लगनी शुरू होंगी। मैं नहीं चाहता उनकी पुरानी टेक्सटाइल मशीनरी जो कि वहाँ बंद पड़ी हुई है वहाँ के यहाँ लग जाए और आपको ये सुपरफिशियल इंप्रेशन पड़े कि वहाँ उन्होंने इंडस्ट्री लगा दी है। यू हैव टू गो इनटू द रियली हाई टेक प्रोडक्ट्स जिसको आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकें। तो इसमें मुझे बहुत उम्मीद है कि आगे तेजी से पेशरफ्त होगी इंशाल्लाह। इसके अलावा आपने शुरू में बात की थी गवर्नेंस की,
जी उस हवाले से और जो आपका जस्टिस सिस्टम है उस हवाले से आपका क्या अभी इन दोनों टॉपिक्स पे अगर आप डिटेल अपना वर्जन दे दें, उसके बाद में फिर दूसरे सवाल आपसे करूंगा। जस्टिस सिस्टम के अंदर दिस इज आई थिंक द बिगेस्ट डिजास्टर वी हैव इन पाकिस्तान। आप देखिए 10 10 15 15 20 20 साल पड़े रहते हैं केसेस और फिर वो डील नहीं होते। तो जहां जस्टिस सिस्टम एग्जिस्ट नहीं करता वहां करप्शन ऑटोमेटिकली फिर उभर जाती है, क्योंकि लोगों जानते हैं कि साहब कोई हमें पकड़ेगा नहीं। एंड सो वी हैव सीन दिस हैपनिंग इन द लास्ट सेवरल डेकेड्स, करप्ट जो है वो दे बीन गेटिंग अवे विद इट और पाकिस्तान नीचे जाता रहा है। तो आपका जस्टिस निजाम जो है उसको कम्प्लीटली रीहॉल करना पड़ेगा। एंड आई बिलीव इन अ कॉन्ट्रैक्चुअल सिस्टम ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस विद रेगुलर परफॉर्मेंस असेसमेंट। और इसका मैंने जब मुशरफ साहब थे उस जमाने में, मुशरफ साहब को भी मैंने एक प्रपोजल बना के दिया था कि उनकी अगर केसेस आगे हाई कोर्ट आगे कोर्ट्स में टर्न डाउन हो जाते हैं एक सर्टन परसेंटेज से ज्यादा तो दे शुड बी रिमूव्ड, बट दिस शुड बी नो परमानेंट अपॉइंटमेंट्स, कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट्स। आपको वकीलों की कमी नहीं है, आप 10,000 वकील आज आप हायर करके जजेस बना सकते हैं, लेकिन उनको फिर एक ओवरसाइट रहे कि वो और वो एक खास टाइम के अंदर टाइम फ्रेम में और एक खास प्रोडक्टिविटी के साथ वो काम करें और उनका जो पे हो आफ्टर अ बेसिक पे शुड बी लिंक टू देयर आउटपुट एंड देयर प्रोडक्टिविटी, जैसे कि और शोबों के अंदर होता है। KPIs शुड बी लेड डाउन फॉर जजेस एंड दे शुड बी एग्जामिन्ड कि किस हद तक वो KPIs पे पूरा कर रहे हैं। तो एक तो ये जस्टिस का निज़ाम वाइटल है कि इसको आप कम्प्लीटली रिवैम्प करें। दूसरा इसमें मैं ये कहूँगा कि अब ये ऑटोमेट भी होता जा रहा है, जो IBM ने एक वॉटसन के नाम से कंप्यूटर इंट्रोड्यूस किया है, इसका वॉटसन का लॉ डिवीजन है और एक मेडिकल डिवीजन है। तो लॉ जो है वॉटसन लॉ वो इस वक्त लीगल एडवाइस जो है वो आपको सेकंडों में दे देता है एट अ फ्रैक्शन ऑफ द कॉस्ट। इसी तरह मेडिकल एडवाइस, तो आप AI इज कमिंग इन अ बिग वे ऑफन ऑल्सो इन दीज एरियाज। और आज से हो सकता है 10 15 साल बाद आपके जजेस गायब हो जाएं और एक छोटा सा कंप्यूटर रखा हो जो कि आपके सारे फैसले कर रहा हो, तो कोई अजीब नहीं होगा। गवर्नेंस के लिए आई हैव बीन राइटिंग अबाउट द प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी। असल में जमहूरियत जो है उसके सबसे तीन बड़े सुतून होते हैं। एक होता है एग्जीक्यूटिव के जो कि हुकूमत है जो काम कर रही है, एक होता है जो कि पार्लियामेंट है जो कि कानून बनाता है लेजिस्लेटिव, और तीसरा होता है जो जुडिशरी जो कि फैसले करता है। दीज आर थ्री मेजर पिलर्स और इनमें ओवरलैप नहीं होना चाहिए या कम से कम होना चाहिए। जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी में जब जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो जाहिर है मेजर पार्टी के आमतौर पे लीडर होते हैं और वो जो है वो एग्जीक्यूटिव को भी कंट्रोल करते हैं और फिर पार्लियामेंट्री निज़ाम और लॉ मेकिंग को भी कंट्रोल करते हैं, तो इस वजह से काफ़ी ओवरलैप पैदा हो जाता है। एक तो मसला ये है। दूसरा मसला ये है कि जहाँ ग्रास रूट तक जमहूरियत ना हो और आपके लोकल बॉडीज इलेक्शन ना हो और पैसा नीचे तक पास ना किया हो और बल्कि ऊपर ही पैसा रहे, तो फिर डेमोक्रेसी बिकम्स अ फार्स। सो इट यू डोंट हैव जेन्युइन डेमोक्रेसी। तो मेरे सामने एक तहरीर आई कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना की, जो कि उन्होंने सन 47 में अपने हाथ से अपनी डायरी में लिखा था कि पाकिस्तान में जो पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी, द ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी विल नॉट वर्क, प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी इज मच मोर सूटेड। उनके हाथ से लिखा हुआ है। फिर मैंने उनकी हैंड ये किताब छाया हुई थी, उसका नाम है द जिन्ना एंथोलॉजी, जो कि लियाकत मर्चेंट और शरीफ उल मुजाहिद की एडिट की हुई है। उसके पेज 81 पे 81 सफ़े पर वो पूरा रिप्रोड्यूस्ड है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अपनी तहरीर, जिसमें ये अल्फाज जो है मैंने अभी आपको बताए ये द जिन्ना एंथोलॉजी के अंदर मौजूद हैं। आपको जरूरत होगी मैं आपको दिलवा भी दूंगा वो। तो ये उस पर फिर मैंने देखना शुरू किया। यहाँ पे मैं आमरियत की बात नहीं कर रहा, आई एम नॉट एट ऑल इन फेवर ऑफ डिक्टेटरशिप्स। हमारे यहाँ प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी एक दिन भी नहीं रही है। हमारे यहाँ हमेशा या तो डिक्टेटरशिप रही है या फिर हमारे पास ये सो कॉल्ड पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी रही है जो कि विच हैज नॉट वर्कड एंड सो वी हैव बीन कॉन्स्टेंटली फॉलिंग बिहाइंड। सो आई हैव मेरा ख्याल ये है कि हमारे लिए सदारती निज़ाम जमहूरियत जिसमें सदर जो है वो चुने जाए बाय पब्लिक वोट और फिर वो जो है और फिर उनके पास पावर हो, जैसे कि बहुत से दुनिया के 50 से ज्यादा ममालिक में इस वक्त प्रेसिडेंशियल सिस्टम ऑफ डेमोक्रेसी है और पार्लियामेंट, दोनों के अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं, ये नहीं कह सकते दिस नो परफेक्ट सिस्टम, दोनों के अपने प्रॉब्लम्स हैं। बट पाकिस्तान के लिए मेरे ख्याल से पार्लियामेंट्री सिस्टम से जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम है
दैट इज मच मोर सूटेड, क्योंकि एक आजकल का जमाना जो है वो टेक्नोक्रेट्स का जमाना है। आजकल जो हम डिस्ट्रप्टिव इनोवेशंस की बात कर रहे हैं, जो न्यू टेक्नोलॉजीज की बात कर रहे हैं, ये आम पॉलिटिशियंस की समझ से बाहर है। आजकल आपको एग्रीकल्चर में आगे बढ़ना है तो एक्सपर्ट्स चाहिए, आपको साइंस में आगे बढ़ना है एक्सपर्ट्स चाहिए, एजुकेशन चाहिए, तो टेक्नोक्रेट्स के बगैर। और टेक्नोक्रेट फिर उसमें फायदा ही होता है, प्रेसिडेंट जो है इज नॉट बाउंड टू द पार्लियामेंट, पार्लियामेंट का काम जो होता है वो सिर्फ लॉ मेकिंग रह जाता है, और प्रेसिडेंट देन जो खुद खुद चुनता है अपने जो एक्सपर्ट्स होते हैं मुख्तलिफ फील्ड से, और वो फिर अपॉइंट कर सकता है डायरेक्ट विदाउट गोइंग बीइंग टाइड टू द पार्लियामेंट। हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान साहब जो है वो मिनिस्टर सिर्फ पार्लियामेंट से बना सकते हैं, उसके बाहर नहीं बना सकते, तो दिस इज वन ऑफ द प्रॉब्लम्स। बहुत बात होती है इंडस्ट्री एकेडमी लिंकेजेस पे, और इस पे मैं आपका व्यू जानना चाहूंगा, स्पेशली कीपिंग इन व्यू जो डिमांड हमारी है, जो सप्लाई होती है, उस हिसाब से हमारी प्लानिंग नहीं होती, देयर इज नो प्लानिंग एक्चुअली। तो क्या आपका इस पे ऑब्जर्वेशंस है और आपकी क्या रिकमेंडेशंस हैं? जब मैं मिनिस्टर फॉर साइंस था तो एक बड़ा प्रोग्राम मैंने शुरू किया था, बाद में HEC में भी, उसका STED, साइंस एंड टेक्नोलॉजी फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये उसका अनुमान था। और उसमें हमने ये कहा था कि ये फंडिंग जो होगी उसका 80% तक हुकूमत देगी, लेकिन कम से कम 20% जो है वो प्राइवेट सेक्टर दे, वो जो है नीड ओरिएंटेड प्रोग्राम्स पे काम होगा, इट शुड बी अ जेनेरिक प्रॉब्लम जो कि सनत की तरफ से आए। एक बड़ा मसला पाकिस्तान में ये है कि सप्लाई ड्रिवन हमारे यहाँ रिसर्च होती रहती है, और बाद में जब वो 5 साल 10 साल खत्म हो जाते हैं, पता चलता है वो चीज़ चाइना से इतनी सस्ती मिल रही है, वो सारे 5-10 साल ज़ाया हो गए, कोई फायदा ही नहीं था। तो सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि बिजनेस प्लान बनने चाहिए कि किस फील्ड में रिसर्च करनी है, उसकी नीड भी है या नहीं, अगर नीड है तो उसकी बिजनेस प्लान कहाँ है, किस डज इट मेक सेंस टू वर्क ऑन दैट एरिया। तो ये STED प्रोग्राम के तहत हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स उस जमाने में फंड किए थे, बाद में HEC में भी ये फंड किए गए थे इसी तरह के प्रोजेक्ट्स, लेकिन बाद में वो प्रोग्राम आगे नहीं बढ़ा। आपको जान के खुशी होगी कि तकरीबन 2 हफ्ते पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मेरे से ही कहा कि भाई ये यूनिवर्सिटी इंडस्ट्री इन लिंकेजेस का एक बड़ा प्रोग्राम आना चाहिए मुल्क के अंदर, और आप इसका बनाइए, इसका PC1, और इसको हमें सबमिट करिए। तो मैंने आज से 3 रोज पहले मिनिस्टर ऑफ साइंस, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी को ये PC1 बना के भिजवा दिया है, और वेडनेसडे को मेरी प्राइम मिनिस्टर साहब से जूम पे इंटरेक्शन हो रही है इसी सिलसिले में, इस प्रोजेक्ट के सिलसिले में, ताकि इसको तेजी से हम पुश करें, ताकि यूनिवर्सिटीज और रिसर्च सेंटर, सिर्फ यूनिवर्सिटीज के लिए महदूद नहीं है, ये जितने मुल्क में रिसर्च सेंटर हैं जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत भी हैं, हेल्थ के तहत भी हैं, एटॉमिक एनर्जी कमीशन के तहत भी हैं, उनकी भी सनत के साथ लिंकेजेस होनी चाहिए, और यूनिवर्सिटीज के तहत भी हैं। तो ये जो है ये एक मेजर इंटरनेशनल मेजर नेशनल प्रोग्राम फॉर रिसर्च सेंटर इंडस्ट्री लिंकेजेस का PC1 बन के चला गया है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, और ये इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगले 1 या 2 महीने में वो अप्रूव हो जाएगा और फिर फंडिंग शुरू हो जाएगी इसकी। You are heading the Science and Technology Task Force for the Prime Minister. And my question is ke jo engineering sector Pakistan ka, uski kya contribution hai Pakistan exports ke liye, aur us hawale se aapki task force ya jo idara hai wo kya kaam kar raha hai? Humne jo sabse zyada priority di hai apne knowledge economy ke task force mein, science and technology ka jo task force hai jiska aapne zikr kiya, uske paas funding nahi hai, वो आइडियाज लेके आ सकते हैं। इसी तरह IT एंड टेलीकॉम का जो टास्क फोर्स में मैं इन्वॉल्व हूँ, उसके पास फंडिंग नहीं है। जितने और टास्क फोर्सेज बने हमारे हुकूमत ने बनाए, तो 20 से ज्यादा टास्क फोर्सेज हैं, उनके पास फंडिंग कोई नहीं है, लेकिन वो अपनी रिकमेंडेशन ला सकते हैं। लेकिन जो नॉलेज इकोनॉमी का टास्क फोर्स है जो कि प्राइम मिनिस्टर को चेयर कर रहे हैं और जिसका मैं वाइस चेयरमैन हूँ, उसमें फंडिंग मौजूद है, और वो उस फंड के तहत हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स जो है जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, इंजीनियरिंग के फंड कर सकते हैं और कर रहे हैं। तो इंजीनियरिंग जो है वो रीढ़ की हड्डी लगती होती है किसी भी इकोनॉमी के अंदर, जहाँ इंजीनियरिंग मजबूत नहीं होगी वो फिर एक तरक्की नहीं कर सकते हम। तो हमने सबसे ज्यादा जो इस वक्त एम्फसाइज कर रहे हैं उसमें इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट्स को मजबूत करना, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज को मजबूत करना। जैसे आपने पानी का जिक्र किया अभी के बहुत अहमियत है, आप शुरू में इंट्रोडक्शन में कह रहे थे, तो आपको जानना होगी कि हमने NED यूनिवर्सिटी में एक प्रोजेक्ट मंजूर हुआ है, प्राइम मिनिस्टर ने मंजूर किया है जो पानी के ऊपर है, वाटर रिसोर्सेज के ऊपर, NED इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी कराची में।
सरोज लोधी साहब ने कराया, वो हमारी नॉलेज इकोनॉमी से फंड नहीं हुआ, लेकिन दैट इज पार्ट ऑफ द ओवरऑल विजन फॉर वाटर। इसी तरीके से आईटी रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, नई इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज क्याम है, जो जो प्राइम मिनिस्टर यूनिवर्सिटी बन रही है वो भी इंजीनियरिंग की है, और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज के अंदर जो शोबे हैं उनको मजबूत करना। तो हमने इन्वाइट किया था आईओटी के ऊपर, जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स के ऊपर, ताकि उसके बहुत से प्रोजेक्ट्स आए हैं, एक उसका फेज फंड हो गया है और तकरीबन हमारे पास उसमें 10 प्रोजेक्ट्स हैं, उस जो पहला फंड हुआ है, लेकिन हमारे पास 150 प्रोजेक्ट्स और आए हुए हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के आईओटी के ऊपर, जो कि इन प्रोसेस ऑफ फंडिंग है। इस तरीके से ही हम न्यू मटेरियल्स में, माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स में और इस तरह के एरियाज में जो कि इंजीनियरिंग की मुख्तलिफ ब्रांचेस हैं उसके अंदर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। हाई स्पीड रेलवेज इंजीनियरिंग चाइना के साथ मिलकर एक इदारा कायम हो रहा है हरिपुर हजारा में, जो कि उनके बुलेट ट्रेन हैं चाइना में, उसकी पूरी टेक्नोलॉजी फॉर मैन्युफैक्चर यहाँ पे हो। इसी तरह एक फूड इंजीनियरिंग के ऊपर एक वो भी हरिपुर हजारा में चाइना के मेजर इदारों के साथ मिलकर कायम हो रहा है। तो इस तरह बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, आप 26 प्रोजेक्ट्स देखेंगे तो उनमें मेरे ख्याल से कोई 15 जो है उनका इंजीनियरिंग के मुख्तलिफ फील्ड से ताल्लुक होगा, कम अज कम 15 का। आप कह रहे हैं कि जो आईटी के हवाले से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हवाले से हमारे पास बजट्स नहीं है, गुजारिशात आती हैं, प्रोजेक्ट्स आते हैं, मिनिस्ट्री से अप्रूव नहीं हो रहे कि बजट्स नहीं है, और यही वजह है कि आज पाकिस्तान की, जैसे मैंने शुरू में भी जिक्र किया कि $1.5 बिलियन हमारी आईटी एक्सपोर्ट्स हैं, अगर हम अपनी नेबरिंग कंट्री इंडिया को देखते हैं तो वहाँ 110 to 115 billion की इंडिया की एक्सपोर्ट्स हैं। इट्स अ मैसिव डिफरेंस। क्या व्यू है आपका इसका, अपार्ट फ्रॉम द डायरेक्शन हमने डिस्कस कर ली, हमने ओवरऑल तमाम चीजें डिस्कस कर ली, और क्या वजूहत हैं इतनी डाउनफॉल की? एक तरफ 1.5 बिलियन डॉलर और एक तरफ है 110 to 115 billion, मैसिव डिफरेंस। जी जी, इसमें बजट तो एक पोर्शन है इसका, जिसकी वजह से मसाइल है। आईटी मिनिस्ट्री का बजट जो है वो बड़ा है, लेकिन और बहुत ज्यादा बढ़ना चाहिए अगर आप उससे पूरा कैचिंग करना चाहते हैं। नॉलेज इकोनॉमी के तहत बहुत सारे प्रोजेक्ट, जैसे मैंने कहा कि हम एक 40 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है जो इस वक्त पाइपलाइन में है, 40 बिलियन रुपीस का, फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सेंटर्स इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान, वो आईटी मिनिस्ट्री का एक बड़ा प्रोजेक्ट है। फॉर इंस्टेंस मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जबकि आप देखें पूरे आईटी मिनिस्ट्री का बजट जो है मेरे ख्याल से 4-5-6 अरब रुपए के अंदर होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा। तो ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स भी अब आईटी के अब आने लगे हैं, लेकिन जो देयर आर अदर इश्यूज, मिसाल के तौर पर पेमेंट गेटवे का एक मसला है। पेपैल जो है वो पाकिस्तान में आने के लिए तैयार नहीं है फॉर सिक्योरिटी रीजंस, एंड वी हैव टू रिजॉल्व दैट प्रॉब्लम, ताकि हम जो बहुत से हमारे बच्चे काम कर रहे हैं, वी हैव अ वेरी लार्ज नंबर ऑफ फ्रीलांस जो हमारे यहाँ बच्चे काम करते रहते हैं और काफी वो अर्निंग कर रहे हैं, उनके लिए आसानियां पैदा करनी है। तो बहुत से इशूज जो है इस तरह की पॉलिसीज से हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान इस पे काम कर रहा है कि वो एक पेमेंट गेटवे कायम करे, लेकिन मैं नहीं समझता कि वो सही डायरेक्शन है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इन चीजों में नहीं पड़ना चाहिए, दैट्स अ रेगुलेटर, ये सब प्राइवेट सेक्टर को करना चाहिए। रेगुलेटर्स को आके बीच में इन चीजों में नहीं पड़ना चाहिए, इससे और कॉम्प्लिकेशन पैदा हो जाती है। जो रेगुलेटर जो है उसको अलग रहना चाहिए फ्रॉम दीज एक्टिविटी। तो इस पे प्राइम मिनिस्टर इज वेरी इंटरेस्टेड इन रिजॉल्विंग दीज इशूज, कई प्रेजेंटेशन हो चुकी है प्राइम मिनिस्टर को इन चीजों पर, एंड देयर इज अ लॉट ऑफ प्रेशर नाउ ऑन डिफरेंट बॉडीज, ताकि टू एक्ट विद हेस्ट, कि अर्जेंटली इन चीजों को रिजॉल्व करें। तो खाली फंडिंग का मसला नहीं है बल्कि पॉलिसीज का एक बड़ा मसला है, और मुख्तलिफ पॉलिसीज का मैंने जिक्र किया आपको, स्पेक्ट्रम है, राइट ऑफ वे है, फाइबराइजेशन पूरे मुल्क में जो फैलानी है, आपकी कोई अभी तक साइबर सिक्योरिटी की पॉलिसी नहीं बनी है, आपकी कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की पॉलिसी नहीं बनी है, मैंने बनवाई है अब एक, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दो नेशनल पॉलिसी ऑन एआई और साइबर सिक्योरिटी, और ये पॉलिसीज जो है, फिर ई गवर्नेंस की बातें बहुत होती हैं, लेकिन कितनी मिनिस्ट्रीज जो है अभी तक आपको उन्होंने ई गवर्नेंस को ट्रूली अडॉप्ट किया है? क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि ट्रांसपेरेंसी आ जाएगी, करप्शन सामने आ जाएगी, लेथार्जी और जो इनफिशियंसीज है वो सामने आ जाएंगी। तो बहुत से ऑफिसर्स हैं मिनिस्ट्रीज में जो नहीं चाहते कि ई गवर्नेंस आए, वो फिर आप हाँ हूँ तो हो जाती है लेकिन प्रैक्टिकली नहीं आती। उस जमाने से, जब मैं आईटी मिनिस्टर था उस जमाने से ई गवर्नेंस का प्रोग्राम शुरू हो चुका था, लेकिन आज तक कौन सी मिनिस्ट्री है जो टोटली ई गवर्नेंस पे आ चुकी है? नॉट अ सिंगल वन टू माई नॉलेज। तो ये दीज आर थिंग्स दैट नीड टू बी पुश्ड।
तो इसमें वन हैज टू रियली एग्रेसिवली टैकल दीज प्रॉब्लम्स बिकॉज टाइम इज स्लिपिंग. Dr. Saab, we are nowhere in the world ranking of best universities. Why? नहीं ठीक है वो बजट्स डिस्कस किए डायरेक्शन अगेन हमने डिस्कस की उसके अलावा क्या वजूहात प्राइवेट सेक्टर क्यों आगे नहीं आता अकेले क्यों काम नहीं कर पाता. रैंकिंग जो यूनिवर्सिटीज की होती है वो क्रिएटिविटी की बुनियाद पर होती है. आपके पास एक बहुत खूबसूरत इमारत हो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी हो जीरो रैंकिंग. अरबों डॉलर की इक्विपमेंट लगी हो जीरो रैंकिंग. आपके पास करोड़ों किताबें भरी हुई हो जीरो रैंकिंग. रैंकिंग इस बुनियाद पे नहीं होती और इसी वजह से आप देखें कि जिन के सऊदी अरब में भी महलात तो बन गए लेकिन रैंकिंग नहीं यूनिवर्सिटीज की अच्छी ज्यादा यूनिवर्सिटीज नहीं हासिल कर पाए और यूएई में भी यही मामला है. जब मैं चेयरमैन बना था एचईसी का 2002 में तो हमारी एक भी यूनिवर्सिटी टॉप 500 में नहीं थी दुनिया की. पर्सपेक्टिव में देख लें कि दुनिया में तकरीबन 30,000 यूनिवर्सिटीज हैं तो अगर हम टॉप 300 की बात कर रहे हैं तो वी वॉन्ट अवर यूनिवर्सिटी टू बी इन द टॉप 1% ऑफ द वर्ल्ड. दुनिया के टॉप 1% में आप आएंगे तो दुनिया के टॉप 300 में आप आ जाएंगे. जस्ट टू गिव यू अ पर्सपेक्टिव इसका मतलब क्या है. और जहां आप अमेरिका और यूरोप की यूनिवर्सिटीज देख रहे हैं जहां खाली अमेरिका और यूरोप को जमा कर लें तो 10,000 यूनिवर्सिटीज तो अमेरिका और यूरोप में है. तो टॉप 1% में आना आसान नहीं है. इट इज डिफिकल्ट लेकिन हैविंग सेड दैट इट इज पॉसिबल. और जो मैं हायर एजुकेशन टाइम्स यूके रैंकिंग की बात कर रहा हूँ सन 2002 में 0 यूनिवर्सिटीज थी जो टॉप 300 में थी या 400 में थी या 500 में थी. 2008 में जब मैं इस्तीफा देके अलग हुआ तो हमारी चार यूनिवर्सिटीज थी टॉप 300 400 एंड 500 में आ चुकी थी टाइम हायर एजुकेशन यूके की रैंकिंग से. 2008 में मैं जब छोड़ के गया उसके बाद फिर ये सब स्लिप आउट हुई और अब खाली एक नस्ट है जो कि क्यूएस रैंकिंग में तकरीबन 300-350 के पर है. बाकी हायर एजुकेशन टाइम यूके रैंकिंग में मेरे ख्याल से एक भी यूनिवर्सिटी अब नहीं है आपकी टॉप 500 में. सारी स्लिप आउट हो गई. तो कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज नहीं रही अप एंड डाउन होते रहे. एचईसी के साथ खेल होता रहा. कभी पैसे मिल रहे हैं कभी पैसे काटे जा रहे हैं कभी बजट काट दिया. 60% कट था जो आखिरी पीएमएलएन के जो आखिरी साल था उसमें 60% कट था डेवलपमेंट बजट का इसका. और पैसे जो थे वो ऑरेंज लाइन पे जैसे मैंने कहा कि 300 अरब उधर लगा दिए गए. तो पॉलिसी सही नहीं रही. यही पीपीपी के जमाने में हुआ. उन्होंने तो पूरी कोशिश की थी कि एचईसी को किसी तरह खत्म कर दिया जाए. तो काफी टर्बुलेंट टाइम रहा है एचईसी के साथ. और फिर प्रोविंशियल एचईसी के बनने से और मामला जो है वो बिगड़े हैं. तो एक तो कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज फिर बजट और फिर जो एचईसी के अंदर जो लोग हैं वो भी विजनरी हों समझते हों कि इल्म की तरफ हम आगे बढ़ना है. तो वी हैव टू फोकस ऑन द सिंगल मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर इज फैकल्टी इनसफिशिएंट हाई क्वालिटी फैकल्टी. और जो टेन्योर ट्रैक सिस्टम मैं लेकर आया था वो भी तकरीबन खत्म हो गया है क्योंकि डिफरेंशियल बहुत कम रह गया बिटवीन मच हायर सैलरीज अंडर द टेन्योर ट्रैक सिस्टम. जो कॉन्ट्रैक्चुअल सिस्टम था पहली आपकी बैनुल अक़वामी इवैल्यूएशन 3 साल बाद और भी दूसरी 6 साल बाद होती थी वो सिस्टम तो है लेकिन सैलरी डिफरेंस कम हो गया है तो वो सिस्टम तकरीबन कोलैप्स हो गया है. इसी तरह हम फ्री एक्सेस टू सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट्स लेकर आए थे कि कोई रिसर्चर अपना कोई सैंपल एनालिस करना हो किसी इदारे को भेज दे फ्री में एनालिसिस होगी पेमेंट उसकी एचईसी करेगा वो भी खत्म हो गया. जो स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो हम भेज रहे थे अब सबसे ज्यादा स्कॉलरशिप्स जो हैं वो हंगरी को जा रही हैं. हमारे यहाँ से जो लोग जा रहे हैं जो हमने दुनिया का सबसे बड़ा प्रोग्राम यूएसए की यूनिवर्सिटीज को शुरू किया था जिसमें फुल ब्राइट जिसमें 50% पैसे हम दे रहे थे 50% फुल ब्राइट फाउंडेशन दे रही थी और जैसे मैंने कहा 97.5% रिटर्न रेट था वो प्रोग्राम भी इस तरह के प्रोग्राम्स कोलैप्स हो गए हैं. तो वापस अब मैंने एक बड़ा प्रोग्राम शुरू किया है नॉलेज इकोनॉमी का जिसके तहत कई हजार तलबा बाहर जाएंगे पीएचडी और पोस्ट डॉक्टरल ट्रेनिंग के लिए और वो फिर एचईसी के साथ मिलकर नॉलेज इकोनॉमी टास्क फोर्स जो है वो मिलकर काम करेगा और हमें इसको इम्प्लीमेंट करने में ओवरसाइट हम रखेंगे. डॉक्टर साहब मेरे पास बहुत सारे इश्यूज पे सवालात हैं बहुत सारी क्यूरीज हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ बट टाइम की कमी के से मैं ये करता हूँ कि मैं 2 सवालात आपसे करूंगा और उसके बाद मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पाकिस्तान का जो वे फॉरवर्ड आपने शुरू में एक बुलेट पॉइंट्स में दिया उसकी एक समरी हमारे साथ शेयर कर लें. मेरा एक पहला सवाल तो ये है कि हम दुबई को या यूएई को देखते हैं जितनी कंट्रीज हमारी इस रीजन में हैं उसमें अगर टेक्नोलॉजी को या डिजिटलाइजेशन को जितना ज्यादा दुबई ने पिक किया उसको इम्प्लीमेंटेशन की जब भी किसी बड़ी आईटी फर्म से दुनिया की बात करते हैं तो वही बताते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा इस पूरे रीजन में सबसे ज्यादा दुबई ने काम किया. एक तरफ उनकी पार्टनरशिप इसराइल के साथ हुई है
इसराइल की जो हाई टेक जो प्रोजेक्ट्स हैं, जो उनका एक ओवरऑल रेवोल्यूशन है, आप इसको किस नजर से देखते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव में, नॉट द पॉलिटिकल एंगल बट द साइंस टेक्नोलॉजी पर्सपेक्टिव फॉर द कोलैबोरेशन ऑफ यूएई एंड आल्सो द इजराइल? यूएई के आप अपनी यूनिवर्सिटीज को देखें तो अंडर ग्रेजुएट सिस्टम ऑफ एजुकेशन तो बहुत अच्छा है, पोस्ट ग्रेजुएट ना होने के बराबर है, बहुत ही कमजोर है इस वक्त. यानी कि इट्स रियली पैथेटिक इज द ओनली वर्ड दैट वन कैन डिस्क्राइब. जो उनके जो बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं उनकी हालत भी, परहैप्स द बेस्ट वन इज अलैन यूनिवर्सिटी, जो बेहतर है बाकी यूनिवर्सिटीज से, लेकिन बाकी जो अमेरिकन यूनिवर्सिटी हो ये वो दूसरी जो सब जो है, देयर ऑल, यही हाल कतर का भी है बाय द वे, कि वहां भी बहुत सारी उन्होंने फॉरेन यूनिवर्सिटीज बना दी है MIT के साथ मिलकर, वो पैसा लूटा जा रहा है और कुछ नहीं हो रहा. तो रिसर्च रैंकिंग में आप देखेंगे यूएई कहीं नहीं आ रहा. ये सतही चीजें हैं खाली. आप इसराइल से आप मिलके कर लें, ठीक है उन्होंने बहुत चीजों में प्रोग्रेस की है, जैसे आपने कहा डिजिटलाइजेशन वगैरह में, लेकिन किया किस तरह की है, तेल से पैसा निकला है, बाहर से टेक्नोलॉजी लोगों को लेकर आए, उन्होंने आके इम्प्लीमेंट कर दिया है. अपने अंदर उनके यहाँ काबिलियत नहीं थी कि खुद कर सके. आप पूछेंगे आपके खुद लोगों ने क्या चीज करी, तो कुछ नहीं उन्होंने, लेकिन पैसे का सही इस्तेमाल किया और उसकी वजह से बाहर से टेक्नोलॉजी लाए और इन्होंने इम्प्लीमेंट की. लेकिन उस पैसे का इस्तेमाल इन्होंने अपनी यूनिवर्सिटीज को मजबूत करना, स्ट्रॉन्ग रिसर्च सेंटर्स कायम करना, उनका जो सबसे बड़ा साइंस फाउंडेशन जो है यूएई का, उनके मैं डायरेक्टर से मिला तो वो मेरे से शिकायत कर रहे थे कि साहब हमारे पास तो $1 million भी रिसर्च के लिए नहीं है, हम तो खाली ऐसे ही बैठे रहते हैं, सिर्फ तनख्वाहें दे रहे हैं. तो इट्स तो उसके दो रुख हैं, एक पॉजिटिव रुख है जो कि यकीनन अपनी जगह पे सही है, और एक नेगेटिव रुख जिसके मैं कह रहा हूँ कि ठोस. और यही सऊदी अरब का भी मसला है कि उन्होंने बड़े बड़े इमारतें और खूबसूरत महलात तो बना लिए लेकिन अंदर कुछ नहीं है. यही कतर का मसला है कि वहां पे बड़े बड़े उन्होंने फॉरेन यूनिवर्सिटीज और पर्ड्यू यूनिवर्सिटी और MIT के कैंपस और ये वो, लेकिन अंदर कुछ नहीं है. सिर्फ अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन अच्छी है, पोस्ट ग्रेजुएट एजुकेशन MS और PhD ना होने के बराबर है, बहुत कमजोर है, और रिसर्च ना होने के बराबर है. तो दे हैव टू गो ऑल द वे. तो ये एक बड़ा मसला है. इस तरह से खाली इसराइल से सुपरफिशियल नहीं करना चाहिए इनको, अपने अंदर जेन्युइन काबिलियत पैदा करनी चाहिए. ये नहीं कि अपने पैसे दे के अपने आदमी को स्पेस में भेज दिया या दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बना ली और सब खुश हो रहे हैं कि भाई हम सबसे बड़ी इमारत वहां पे है. दैट मीन नथिंग, इट्स जस्ट सीमेंट एंड मॉर्टर. व्हाट इज योर ओवरऑल समरी फॉर द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान? जैसे मैंने कहा कि जो सात जो बुनियादी सुतून है, तालीम, और इसमें मैंने टेक्निकल एजुकेशन की बात नहीं करी. टेक्निकल एजुकेशन इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, जो टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन. आपको मैंने इसीलिए एक मैट्रिक टेक का प्रोग्राम एक बनाया है ताकि मैट्रिक के अंदर ही लास्ट 2 years के अंदर एक स्ट्रीम जो है वो टेक्निकल एजुकेशन की तरफ चली जाए. ये प्रोजेक्ट बना के हमने मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को, ये नॉलेज इकोनॉमी का प्रोजेक्ट है कि सिर्फ आप अपने टेक्निकल एजुकेशन के इदारों को तो ठीक करें और उसके अलग हमने प्रोजेक्ट्स बनाए हैं, लेकिन आप अपने मैट्रिक के अंदर भी लोगों को कुछ हुनर दें. और एक मैट्रिक टेक का अलग एक प्रोग्राम इम्प्लीमेंट हो रहा है, और टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है जिसके ऊपर मैं आपको तफसील में बता सकता हूँ, लेकिन वक्त नहीं है इसलिए नहीं बताऊँगा. तालीम के, और उसमें तालीम के बाद फिर साइंस के ऊपर अहमियत, जिसमें सिर्फ बेसिक साइंस नहीं बल्कि अप्लाइड साइंस एंड दैट ऑल्सो गोज इन टू टेक्नोलॉजी, और उसमें फिर साथ के साथ सोशल साइंसेस को मैं दोबारा रीएम्फसाइज करूंगा क्योंकि वी हैव टू प्रोड्यूस हाई क्वालिटी सोशल. कितने हैं मुल्क में अच्छे इकोनॉमिस्ट जो आप जिनको आप फेडरल मिनिस्टर बना सकते हैं, आप उन्हीं पे गिन सकते हैं. यू हैव बीन लैकिंग इन दोस बिकॉज़ यू नेवर रियली फोकस्ड ऑन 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 सोशल साइंटिस्ट एंड इकोनॉमिस्ट की आप कहते. तो जी आप कुछ फरमा रहे थे. अब तो लगता है उंगलियों पे भी नहीं है. उंगलियों पे नहीं है बिल्कुल. और फिर जिद्दत तराजी इनोवेशन, उसके लिए पूरा जो जिसमें वेंचर कैपिटल है, उसमें टेक्नोलॉजी पार्क्स हैं, उसमें टैक्स रिबेट्स हैं, उसमें प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट है इंसेंटिव्स के साथ ताकि इनोवेशन फरोग हो. एंड दिस हैज टू बी डन बाय द प्राइवेट सेक्टर, हुकूमत नहीं, प्राइवेट सेक्टर के लिए रास्ते आपको खोलने पड़ेंगे ताकि इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो तरक्की करे. फिर इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज जिसका $100 trillion इम्पैक्ट, दैट इज क्रिटिकल नाउ. दिस इज द न्यू वेव, जो नई लहर आ रही है. यू हैव टू राइड दिस वेव एंड नॉट गेट बरीड अंडर इट, जिसके अंदर बहुत सारी टेक्नोलॉजी जिसका मैंने जिक्र किया, बायोटेक्नोलॉजी, AI वगैरह वगैरह हैं. और फिर जो जस्टिस सिस्टम एंड गवर्नेंस सिस्टम, दीज आर फाउंडेशंस. एंड ऑफ कोर्स अ विजनरी प्राइम मिनिस्टर विद कैबिनेट
which has visionary people in it and understand the importance of knowledge. जो इल्म की अहमियत को समझते हैं और वो समझते हैं कि इस मुल्क को आगे बढ़ना है तो उसका रास्ता वही है जो कि एक ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर से पूछा गया था कि आपकी टॉप तरजीहात क्या है. उनका जवाब था तालीम तालीम और तालीम और तालीम लिए है. हमारे मुल्क में भी बेसिकली इमरजेंसी होनी चाहिए, एजुकेशन इमरजेंसी. हम बातें तो बहुत करते हैं लेकिन एक्चुअली जो आपने बात की डायरेक्शन की, कि जो आज की दुनिया में हमारी डायरेक्शन होनी चाहिए, जिन जगहों पे बजट लगना चाहिए बजट उन जगहों पे लगना चाहिए. और बहुत सारी जगह हैं पाकिस्तान में जो सबको मालूम है कि कहाँ कहाँ पे बजट हम जाया कर रहे हैं. आप हमारा एसेट हैं, आप हमारे हीरो हैं, आप एक फादर फिगर हैं मेरे लिए और सबके लिए. और अल्लाह आपको सेहत दे. और आपसे जब भी मुलाकात होती है, जब भी बात होती है, जब भी हम आपको होस्ट करते हैं किसी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे, बाद में यही होता है कि जो इंटरनेशनल डेलीगेट्स हमारे आते हैं वो हमेशा आपको रेफर करते हैं कि पाकिस्तान में एक डॉक्टर अताउर रहमान है. तो हमारी जो आज की 7th एडिशन थी द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान, वो डॉक्टर अताउर रहमान के साथ थी. आपने गुफ्तगु सुनी. बहुत सारे इश्यूज हैं जो हम गुफ्तगु में नहीं ला सके बिकॉज ऑफ द टाइम लिमिटेशन, लेकिन ये जो हमारी आज की पूरी डिस्कशन है इसको हम यूट्यूब चैनल जो नटशेल कॉन्फ्रेंसेस का है उस पर हम अपलोड करेंगे आफ्टर 2 आवर्स. और हमारी जो नेक्स्ट मीटिंग है वो ट्यूसडे अगस्त 18 को है और ये हमारी 9:30 PM है रात में. और हम इसी तरह से फेसबुक लाइव पे ऑनलाइन होंगे फेडरल मिनिस्टर फॉर मैरिटाइम अफेयर्स अली जैदी के साथ. अभी उन्होंने रिसेंटली शिपिंग पॉलिसी अनाउंस की है. उसके अलावा बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं मैरिटाइम के जो हम उनसे डिस्कस करेंगे. और एज पर आर फॉर्मेट हम इसमें 50% to 60% फोकस अपना उनकी मिनिस्ट्री के हवाले से रखेंगे. उसके अलावा चूंकि उनका ताल्लुक कराची से है, सिंध से है, हम उस पर भी बहुत सारी बातें करेंगे और बहुत सारे स्टेट अफेयर्स पर बात करेंगे. August 20 थर्सडे 9:30 PM हम अपनी 9th एडिशन होस्ट करेंगे. वो हम चेयरमैन बाबडा जनरल मुजम्मिल हुसैन साहब के साथ करेंगे और उनके साथ हम पाकिस्तान के जो ओवरऑल वाटर इश्यूज हैं उस पर गुफ्तगू करेंगे. विद दिस नोट आई एम ग्रेटफुल टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु अटेंडेड दिस कन्वर्सेशन. आई एम अगेन ग्रेटफुल टू डॉक्टर अताउर रहमान. एंड विद दिस नोट पाकिस्तान जिंदाबाद. द मीटिंग इज एडजर्न. थैंक यू सर. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम.